الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على هداه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون سورة العنكبوت جو ہے ہم پڑھ رہے تھے اور 45 نمبر آیت سے انشاءاللہ آج ہم دیکھیں گے اور اس سورہ کے اندر بھی توحید کی باتیں اور ایک اللہ کی عبادت شرک سے روکنا اور مشرکین کو توحید کی دعوت دینا یہ ساری باتیں اس میں چل رہی تھی اب اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے اپنے نبی کو اتل ما اوحی الیک من الکتاب اے نبی آپ کی طرف جو وحی کی جاتی ہے کتاب اس کی آپ تلاوت کریں آپ تلاوت کریں جو کتاب آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے یعنی قرآن مجید یعنی اس کی تلاوت کرنا خود اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دے رہا ہے کہ آپ اس کی تلاوت کریں تو آپ پڑھیں تو قرآن مجید کی تلاوت خود نبی کو حکم دے وہ اقیم الصلاۃ اور نماز قائم کریں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر بے شک نماز بے حیائی اور برائیوں سے روکتی ہے ولذکر اللہ اکبر اور اللہ کا ذکر یہ سب سے بڑی چیز ہے واللہ یعلم ما تصنعون اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو یہاں کئی باتوں کا حکم دیا نمبر ایک قرآن کی تلاوت ایک انسان کی زندگی میں اگر قرآن کی تلاوت قرآن کا پڑھنا پڑھانا سیکھنا سکھانا نہیں ہے تو گویا کہ بہت بڑی محرومی اس کی زندگی میں اگر اس کی زندگی میں بہت ساری چیزیں ہوں اور قرآن کی تلاویت اس کی زندگی میں نہ ہو گویا ایک انسان جو ہے نا بہت محروم آدمی ہے بہت ہی فقیر آدمی ہے آخرت کے اعتبار سے بہت غریب آدمی ہے آخرت کے اعتبار سے جس کے زندگی میں قرآن نہ ہو اور نماز دوسری چیز تلاوت کے بعد دوسرا حکم نبی کو جو نماز قائم کرو اور نماز کا فائدہ کیا بتایا کہ یہ برائیوں سے اور گناہوں سے بے حیائیوں سے روکتی ہے یعنی جس کی نماز اس کی بے حیائی اور برائی سے نہ روکے اس کا مطلب کمی اس کی نماز میں کمی نماز میں ہے اگر واقعی آدمی نماز کو نماز کی طرح پڑھے اس کے حق کو ادا کرتے ہوئے اس کے ٹائم پر پابندی کے ساتھ ایک دم بالکل حفاظت کے ساتھ تو نماز یقیناً اس کے اندر ایک تاثیر ہے کہ انسان کو گناہوں سے روکتی ہے لیکن جو آدمی فٹافٹ پڑھ لیا بس ایک بوجھ اتارنے کے اعتبار سے تو کیا رو کتنے لوگ ایسے بولتے بھی ہیں کہ میں نماز پڑھتا ہوں پھر گناہوں سے نہیں بچ پاتا کیونکہ تم نے نماز اچھے سے پڑھی نہیں جب آدمی واقعی ہر نماز میں باجماعت وہ اللہ کے سامنے جب کھڑا ہوتا ہے جماعت کی پابندی کے ساتھ اور اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے کہ معبود کے ساتھ بالکل نماز میں وہ کیفیت ہے انتظار اللہ کا اور اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے تو تین باتیں ایک تو قرآن کی تلاوت نماز کی پابندی اور اللہ کا ذکر کثرت سے اللہ کا ذکر اللہ کی یاد کرنا ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی ہی احسن اور اے نبی آپ اہل کتاب سے جھگڑا نہ کریں بحث نہ کریں مگر اچھے طریقے سے جن کو کتاب دی گئی ہے پہلے تو یہ پہلے تو مشرکین کا ذکر ہے مشرکین جو ہے جن کے بارے میں اللہ نے کہا کہ یہ تو جڑ سے غلط مشرکین کا جو دین ہے وہ جڑ سے غلط ہے ایک دم بے جو ہے بے دین لوگ ہیں لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو کتاب دی گئی اہل کتاب تو کچھ نہ کچھ تو ان کے پاس ہے بیس ہے کہ کتاب ان کے پاس ہے تو اے نبی آپ جن کو کتاب دی گئی ان سے آپ جھگڑے نہ کریں یعنی بحث نہ کریں مگر اچھے طریقے سے الا الذين ظلموا منهم ہاں ان لوگوں میں سے جن پہ ظلم کیا گیا یعنی جو ان میں سے جو آدمی جو ہے ظالم ہے یا ظلم کرنے والا ہے ظلموا منهم جو ان میں سے ظلم کرے یعنی جو آدمی بحث و مباحثہ پہ اتر آئے لڑائی جھگڑے پہ اتر آئے اس کا جواب اسی کے انداز میں دینا ہے وقولوا آمنا بالله بالذي انزل الينا
और कह दो कि हम तो ईमान लाए उस पर जो नाजिल किया गया है हमारी तरफ, तो उन्जिला इलैकुम, और जो नाजिल किया गया है तुम्हारी तरफ, वो इलाहुना व इलाहुकुम, और हमारा माबूद और तुम्हारा माबूद वाहिद एक है, व नहनु लहु मुस्लिमून, और हम तो उसी के फरमाबरदार हैं। ये अहले किताब से जब आप बात करें, क्योंकि अहले किताब किताब वाले थे, उनके पास आसमानी किताब थी, आखिरत को मानते थे, आखिरत पर उनका अकीदा था, शिर्क से बचने की तालीम उनकी किताबों में थी, हालांकि वो शिर्क से बचे नहीं थे, लेकिन आखिरत को मानते थे। इसी एतबार से उनसे कहा गया कि आप उनसे बात करें तो अच्छे से बात करें, हो सकता है आपके समझाने से किसी को समझ में आ जाए। وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ فَالَّذِينَ آمَنُوا فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ, इसी तरह हमने नाजिल किया आपकी तरफ किताब, तो जो लोगों को हमने दिया है किताब, يؤمنون به, वो ईमान रखते हैं इस पर। وَمِنْ هَؤُلَاءِ مَنْ يُؤْمِنُ بِهِ, और इन लोगों में से भी कुछ लोग ऐसे हैं जो ईमान रखते हैं, यानी अहले किताब में से भी कुछ लोग हैं जो ईमान लाने वाले हैं, कुछ लोग ईमान रखते हैं, और मुशरिकीन में से भी कुछ लोग हैं जो धीरे धीरे ईमान ला रहे हैं, इस्लाम की तरफ आ रहे हैं। वमा यजहदु भी आयातिना इल्लल काफिरून, और हमारी आयतों का इनकार सिर्फ जो काफिर है, यानी जिद और दुश्मनी में अड़ा हुआ है, वही इनकार करता है, जो नाशुक्र है। वमा कुंत ततलू मिन क़ब्लिही मिन किताबिन वला तख़ुत्तुहु बियमीनिका इदल लर्ताबल मुब्तिलून। अब ये भी एक बहुत बड़ी दलील है नबी की नबूवत का। अल्लाह फरमाता है, नबी आप इससे पहले कोई किताब नहीं पढ़ रहे थे, ये कुरान से पहले आपने कभी कोई किताब नहीं पढ़ी है। वला तख़ुत्तुहु बियमीनिका, और ना ही आप कभी उसको अपने हाथ से लिखते थे, यानी ये कुरान नाजिल होने से पहले 40 साल आपकी जिंदगी जो गुजरी है मक्का वालों के सामने, कभी आपने कोई किताब किसी के सामने नहीं पढ़ी, और ना कभी आपने कुछ लिखा है, यानी आपको ना तो लिखना आता है और ना आपको कोई किताब पढ़ना आता है। अगर ऐसा होता कि आप पहले से कोई किताब पढ़ते रहते थे, या किसी से जाके आपने सीखा होता, या किताबें आप पढ़ते पहले और लिखना उखना भी आपको आता, इज़ल्लर्ताबल मुब्तिलून, तो ये बातिल वाले जो लोग हैं ये तो शक में पड़ जाते, शक करते, अब तो और ज्यादा शक करते कि इनको तो पहले से किताब पढ़ना आती है, ये तो पहले से पढ़ते थे, तो अपनी तरफ से कुछ बना बना करके उसमें घटा बढ़ा करके लागे पेश करते हैं। तो ऐ नबी, 40 साल का जो जिंदगी आपकी गुजरी है, आपने ना कोई किताब आपने पढ़ी है, ना आपने कुछ लिखा है, इसका मतलब अब जब आप पेश कर रहे हैं जो, वो बहुत बड़ी चीज है, यानी आप रसूल हैं, और अगर ऐसा होता तो आप पर लोग शक करते। बल वो आया तुम बैना तुम के सुदूर ऊतुल इल्म, बल्कि वो ये तो एक वाज़ह आयात हैं उन लोगों के सीनों में जिन्हें इल्म दिया गया है, उन लोगों के सीनों में जिन्हें इल्म दिया गया, ये वाज़ह आयात। वमा यजहदु बि आयातिना इल्लज़ ज़ालिमून, और नहीं इनकार करता है हमारी आयतों को मगर जो जालिम लोग, जो जालिम है वही इनकार करते हैं। وقالوا لولا انزل عليه آيات من ربه, और उन्होंने कहा कि इस पर उसके रब की तरफ से कोई निशानी क्यों नाजिल नहीं होती। قل انما الآيات عند الله, ऐ नबी आप कह दो निशानी तो सिर्फ अल्लाह के पास है, मौजजा लाना, दिखाना, निशानी लाना वो मेरा काम थोड़ी है, मैं तो एक इंसान हूँ, वो तो अल्लाह का काम है, वो अल्लाह के पास है। وانما انا نذير مبين, मैं तो सिर्फ एक डराने वाला हूँ। अवलम यक्फिहिम अन्ना अंजलना अलैकल किताब युतला अलैहिम, क्या इन्हें ये काफी नहीं है कि बेशक हमने तुझ पर ये किताब नाजिल की, युतला अलैहिम, जो उनके सामने पढ़ी जाती है, कि निशानी मांग रहे हैं, निशानी मांग, निशानी लाओ, क्या ये निशानी इनके लिए काफी नहीं है कि हमने ऐ नबी आप पर एक ऐसी किताब नाजिल की है जिसकी तिलावत की जाती है, यानी सबसे बड़ा मौजजा तो किताब ही है, सबसे बड़ा मौजजा, सारे नबियों से बड़ा मौजजा, जितने नबियों को अलग अलग मौजजे दिए गए, हर नबी का मौजजा वक्ती होता था, बस वक्ती। मूसा अलैहि सलाम का आसा जो था वो लाठी, जो आसा थी सांप बना, लेकिन वक्ती सांप बना, हर वक्त सांप नहीं बनता था वो, अल्लाह ने जब उसको जिस वक्त के लिए बनाया बना। ऐसे जितने नबियों को मौजजे दिए गए वक्ती थे, लेकिन ऐ नबी हमने आपको ऐसा मौजजा दिया है जो हमेशा हमेशा के लिए इनके सामने पढ़ा जा रहा है, युतला अलैहिम, जो इनके सामने तिलावत की जा रही है, जिसका ये एक आयत आज तक बना, एक सूरह ये लोग बना के ला नहीं सके, ये चैलेंज है, आज तक ये एक सूरह बना के नहीं ला सके इस जैसा, इससे बड़ा मौजजा क्या है जो हमेशा के लिए इनके सामने मौजूद है। अल्लाह कह रहा क्या ये काफी नहीं इनके लिए कि हमने आप पर एक ऐसी किताब नाजिल किया है जो इनके सामने पढ़ी जाती है।
इन नफीजा रहमत कौमी युमिन, बेशक इसमें यकीनन रहमत है और नसीहत है ईमान लाने वाली कौम। किताब एक रहमत की किताब, रहमत और यकीनन रहमत है, पढ़ने वाले के लिए रहमत है, और जो नहीं ईमान अभी ला रहा है यकीनन ये किताब रहमत है कि उसको अल्लाह ताला मोहलत दे रहा है, हाँ रहमत है इसमें, और नसीहत भी है ईमान यकीन रखने वाली कौम के लिए। उल कफा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम शहीदन, ऐ नबी आप कह दें अल्लाह काफी है मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए। यालम मा फिस समावाति वल अर्ध, और वो जानता है जो कुछ आसमानों में जो जमीन में है। वल्लज़ीना आमनू बिल बातिल व कफरू बिल्लाह, और जिन लोगों ने बातिल पर ईमान लाया और अल्लाह का इनकार किया, उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग हैं जो खसारा उठाने वाले हैं। वयस्ताजिलूना बिल अज़ाब, ऐ नबी ये लोग आपसे अज़ाब जल्दी मांगते हैं। वलौला अजलुम मुसम्मा लजाअहुमुल अज़ाब, और अगर एक मुकर्रर वक्त ना होता अल्लाह की तरफ से तो अब तक इनको अजाब यकीनन आ जाता। अल्लाह ने एक वक्त रखा है दुनिया में, जो कायनात पूरी चल रही है अल्लाह का एक मैनेज किया हुआ, एक पहले से तय किया हुआ है। हाँ, हर चीज का एक वक्त है, कब किसकी मदद होगी, कब किसको सजा मिलेगी, कब किस पे अजाब आए, सब वक्त तय है अल्लाह के। अगर वक्त तय नहीं होता तो अब तक अजाब आ जाता इनके ऊपर। वलयातीअन्नहुम बग्ततन, और यकीनन वो आएगा इनके ऊपर अचानक। हम ला यशऊरून, और वो उस वक्त कुछ नहीं समझ पाएंगे, उनको शऊर तक नहीं होगा। यस्ताजिलून कबिल अज़ाब, ऐ नबी ये लोग आपसे अज़ाब जल्दी मांगते हैं। वो इन जहन्नम, अभी उससे बड़ी धमकी उनको दी जा रही है, डराया जा रहा है, ये लोग आपसे अज़ाब मांग रहे हैं। वो इन जहन्नम लमुहीतुम बिल काफिरीन, और बेशक जहन्नम यकीनन काफिरों को घेरने वाली है, जहन्नम इन्हें घेरने वाली है। यौम यख्शाहुम अज़ाबु मिन फौकिहिम व मिन तहत अर्जुलिहिम, जिस दिन उन्हें ढांप लेगा अजाब उनके ऊपर से, उनके पैर के नीचे से। वयकूलु ज़ूकू मा कुंतुम तअमलून, और कहा जाएगा उनसे कि अल्लाह कहेगा चखो तुम जो तुम करते थे जिंदगी में, जो तुम अल्लाह के साथ शिर्क, अल्लाह के साथ बगावत, अल्लाह के हुक्मों की नाफरमानी, अब तुम ये अजाब का मजा चखो, ऊपर से भी नीचे से। जहन्नम में अजाब की कैफियत बताई जा रही है, और जगहों पर है कि उनका बिछौना जो होगा वो जहन्नम, ऊपर से तमीज या जो डाली जाएगी वो भी जहन्नम की आग की होगी। या इबादियल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए, अल्लाह कितना प्यार से कह रहा है, ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए, इन अर्दी वासियतुन फइय्याया फअबुदून, ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, बेशक मेरी जमीन जो है ना बहुत कुशादा है, मेरी जमीन बहुत कुशादा है, तो फिर फइय्याया फअबुदून, तो तुम मेरी ही इबादत करो। ये उनके बारे में कहा जा रहा है। वो हिजरत का जो मौका था, बहुत यानी जो अल्लाह के नबी वसल्लम और बहुत सारे सहाबा मक्के से निकल करके, क्योंकि मक्का में रहना दुश्वार हो गया था, मक्की की जिंदगी सहाबा के लिए इतनी बड़ी मुसीबत हो गई थी, उनका वहां जीना, एक एक दिन उनके लिए सांस लेना उनके लिए बहुत दुश्वार हो गया था, बहुत दुश्वार हो गया था। आप मक्के की जिंदगी पढ़ेंगे, और तारीख पढ़ना चाहिए मक्के की जिंदगी के हालात पढ़ें, कितना सब्र किया साहब। तो अल्लाह ने उनको इजाजत दिया कि देखो मेरी जमीन बहुत कुशादा है, निकल जाओ, छोड़ दो अपने घरों को, अल्लाह की मेरी जमीन बहुत कुशादा है, फइय्याया फअबुदून, तो तुम मेरी ही इबादत करो। यहां मेरी इबादत में दुश्वारी हो रही है, तकलीफ हो रही है, तुम खुल करके मेरी इबादत नहीं कर सकते, पाबंदियां हैं, निकल जाओ, मेरी जमीन बहुत कुशादा है, ऐसी जगह चले जाओ जहां मेरी इबादत तुमको अच्छे से करने में आसानी हो, मदद मिले। कुल नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, इसे मालूम होता है कि जिस जगह भी इंसान को अल्लाह की इबादत में जो तकलीफ हो रही हो और वो अल्लाह की इबादत अपनी मुकम्मल या मुकम्मल तौर पे अल्लाह की इबादत नहीं कर सकता हो, उस जगह से उस जमीन को छोड़ के उस आदमी को उस जगह जाना चाहिए जहां पर वो मुकम्मल तौर पे अल्लाह की इबादत कर सके। उलमा ने कहा वाजिब है उसके लिए, अगर किसी जगह मुसलमान ऐसी जगह पर है या ऐसे इलाके में कि जहां पाबंदी से मुकम्मल तौर पर अल्लाह की इबादत नहीं कर सकता है, दुश्वारी है, पाबंदियां हैं, तो उसकी जिम्मेदारी है कि वहां से वो छोड़ के ऐसे इलाके में जाए जहां पर वो अल्लाह की इबादत पूरा मुकम्मल तौर पे कर सकता है। तो कभी कभी जगह बदलना पड़ता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जानबूझ करके ऐसे इलाके में घर लेते हैं, ऐसी जगहों पर लेते हैं, और उनको ऐसा लगता है ना कि मैं बहुत जो है मतलब
मैं थोड़ा मेरा स्टेटस पौश इलाके में जाएंगे, जबकि वहां जाने के बाद जो है ना, और उनका हाल ये होता है कि वह अकेले होते हैं, एक दो लोग होते हैं, बकिया सारे के सारे लोग अलग होते हैं। अब उस बीच में ना मुकम्मल तौर पे वो इस्लाम के अरकान को अदा कर सकता है, ना ईमान की सारी चीजों पर अमल कर सकता है, या तो वहां डरता रहता है खौफ क्या। वो उसने अल्लाह अल्लाह के नबी की हदीस है कि एक आदमी अगर ऐसे इलाके में जाकर के बसता है तो फिर अल्लाह को कोई परवाह नहीं है उसकी, क्या होगा उसके साथ, अल्लाह की कोई जिम्मेदारी नहीं है। जो आदमी ऐसे मुशरिकीन या ऐसे लोगों के इलाके में जाके बस जाता है, तो आदमी को जहां मुकम्मल आजादी नहीं है खासतौर पे अपने ईमान पे और अपने इबादत, उसको हिजरत करना चाहिए। मतलब वो जगह छोड़ के ऐसी जगह जाए आदमी जहां उसके लिए आजादी हो, और खासतौर पर आदमी को देखना चाहिए कि मस्जिद हो जहां वो पाबंदी जाकर के अल्लाह की इबादत कर सकता हो। कुल नफ्स ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, सुम्मा इलैना तुरजऊन, तो फिर तुमको पलट के हमारे ही पास आना है। यानी ये कहा जा रहा है कि देखो अल्लाह की जमीन बहुत कुशादा है, तुमको किस बात का डर है, देखो मरना तो एक दिन है ही हाँ, तो फिर अगर तुमको पाबंदी है बहुत सारी चीजों पर, तुम अमल नहीं कर सकते, इबादत नहीं कर सकते मेरी, तो निकल जाओ, तुमको तुम डरते किस बात से भाई, मरना तो हर एक को है, तुमको ये खतरा है कि तुम यहां से निकल के जाओगे, रोजी रोटी का मसला है, तिजारत का मसला है, क्या करेंगे, कुछ नहीं। आगे आगे और बातें आ रही है, तो अल्लाह ने कहा हर नफ्स को मौत का मजा चखना है और फिर पलट के हमारे ही पास आना है। वल्लज़ीन आमनू वअमिलु सालिहाति, और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति गुरफन, जो लोग ईमान लाए नेक अमल किए, जरूर हम उन्हें जन्नत के ऊंचे घरों में जगह देंगे, जन्नत में ऊंचे घरों में, गुरफन तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, जिसके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा, और हमेशा उसमें रहेंगे, निअमा अजरुल आमिलीन, और कितना अच्छा बदला है अमल करने वालों का। अल्लज़ीना सबरू, कौन लोग हैं जिन्होंने सब्र किया, अल्लाह के दीन पर चलने में कितनी तकलीफें आई हैं सबको बर्दाश्त किया, कितना उठाया है तकलीफें, सबरू वाला रब भी तवक्कलून, और अपने रब पर तवक्कुल करने वाले, दो दो क्वालिटी अल्लाह ने बताया, सब्र, सब्र बहुत ही बड़ा एक ऐसा लफ्ज है जो हर मामले अल्लाह की इबादत करने में जो तकलीफें आए उसको बर्दाश्त करना, यह सब्र है। अल्लाह ने जिस चीज से मना कर दिया है उसको छोड़ देना, चाहे उसके छोड़ने में कोई तकलीफ भी हो, कोई नुकसान भी हो, बर्दाश्त करना सब्र है। उलमा ने कहा तीन किस्में होती हैं सब्र की, आम तौर पे अल्लाह की इताअत, फरमा बर्दारी करने में जो तकलीफ आए उसे बर्दाश्त करना, इसको सब्र कहते हैं। अल्लाह ने जिससे मना किया है उसको छोड़ देना, चाहे वो छोड़ देने में नुकसान ही क्यों ना हो अपना, उसको बर्दाश्त करना, ये भी सब्र है। और जिंदगी में जो अल्लाह की तरफ से बहुत सारे हालात और आजमाइशें आती उसको भी बर्दाश्त करना, तकलीफें मुसीबतें परेशानियां, तो तीनों सब्र है। तो जिन लोगों ने सब्र किया वाला रब्बी में तवक्कलून, और अपने रब पर ही तवक्कुल करते हैं, भरोसा किसने करता है, अल्लाह से। तो कायम मिन दाबतिल्ला तहमिलु रिज़्क़हा, अभी देख कहा जा रहा है कि उन्हीं को जो अपने ऐसी ऐसे इलाके में जो लोग हैं जहां इबादत करना अल्लाह के दीन पे अमल करना दुश्वार है, तो आदमी कभी कभी खौफ होता है, सबसे बड़ा खौफ क्या होता है वहां छोड़ने का, तिजारत माल दौलत, जहां आदमी का बिजनेस जमा हुआ है, हा? एक आदमी अपना बिजनेस जमाए रहता है कहीं ना कहीं, हर आदमी का कारोबार कहीं ना कहीं सेटअप होता है, लेकिन अल्लाह भी यहां बताना चाह रहा है, देखो तुम्हारा कारोबार है, जिंदगी के जो है तुम्हारे असबाब हैं, जिंदगी है ठीक है, लेकिन इससे ऊंची चीज दीन है। अगर दीन तुम्हारा बर्बाद हो रहा है, दीन पर तुम मुकम्मल अमल नहीं कर सकते हो, वहां पर मेरी इबादत नहीं कर सकते हो, तो तुम रिस्क की वजह से, रोजी की वजह से अगर नहीं छोड़ते, कितने ऐसे जानदार हैं ला तहमिलु रिज़्क़हा, जो अपना रिस्क उठाते नहीं है, यहां अल्लाह बताना चाहता है कितने ऐसे जानदार हैं जो रोज का रोजी रोज कमाते हैं, हाँ वो अपने घरों में उनके लिए अगले दिन की खुराक नहीं होती है, रोज नई रोजी अल्लाह उनको देता है। ये सारे जानवरों के बारे में अल्लाह, कितने जानवर हैं जो अपनी रोजी अपने सर पे उठा के घूमते नहीं है, अल्लाह यरज़ुकुहा, अल्लाह उनको रोजी देता है, रोज अल्लाह उनको रोजी देता है, वह इय्याकुम, और तुम्हें भी वही अल्लाह रोजी देता है, जो उन जानवरों को देता है तुम्हें भी वही देता है, वह समीउल अलीम, और वही सुनने वाला और इल्म वाला। यहां बताया जा रहा है कि तुम अल्लाह के दीन के खातिर, अल्लाह के दीन की वजह से अगर अपना वतन अपना घर नहीं छोड़ रहे हो और तुमको डर रिस्क का है, तो सुनो तुम्हारा मामला तो जानवर से मतलब, तुम जानवर से ज्यादा तुम्हारे ऊपर, तुम अल्लाह पर तवक्कुल जानवर से कम कर रहे हो। एक जानवर का अल्लाह के नबी की हदीस है, अगर तुम अल्लाह पर वैसा भरोसा करो जैसा परिंदे अल्लाह भरोसा करते हैं,
तो तुमको अल्लाह ऐसी जगह से रोजी देगा जहां से तुमको गुमान भी नहीं था। हाँ, परिंदे का मिसाल क्यों दिया कि परिंदे अपने लिए बैंक जो है बैलेंस नहीं करते हैं घर में ला, रोज निकलते हैं, रोज कमाते हैं और पेट भर के, आप सुबह निकलते हैं पेट खाली, शाम को लौटते हैं पेट भरा। और तवक्कुल यही है कि मतलब उनको मालूम है कल अल्लाह देगा, आज जो है वो खाओ कल अल्लाह देगा, इतना ज्यादा तवक्कुल। बहरहाल अल्लाह ने कहा कि देखो अब जानदार अपना रोजी लेके घूमते नहीं, अल्लाह उन्हें रोजी देता तुमको भी देता है। वलाइन सअलतहुम मन खलक अस्समावाती वल अर्द वसखर, अब ये तौहीद की दलीलें देखिए, इतनी बातें हिजरत के ताल्लुक से बताएं, अब ये तौहीद समझाया जाए। वलाइन सअलतहुम, ऐ नबी अगर आप उनसे सवाल करें किसने आसमान और जमीन को पैदा किया है, वसखर अश्शम्स वल कमरा, और किसने पाबंद कर दिया है सूरज को और चांद को, लयकूलन्नल्लाह, लयकूलन्नल्लाह, तो जरूर कहेंगे अल्लाह। ये मुशरिकीन मक्का, इनसे आप पूछिए आसमान और जमीन का पैदा करने वाला कौन है, बोलेंगे अल्लाह। सूरज चांद को पाबंद किसने किया, पाबंदी से निकल रहा है, बोलेंगे अल्लाह। पन्ना यू फकून, फिर वो कहां बहताए जा रहे हैं, इतना मानने के बाद आखिर ये शिर्क क्यों कर रहे हैं, कि क्यों समझते क्यों नहीं है, बहक क्यों जा रहे हैं, कैसे बहक रहे हैं ये, अन्ना अन्ना मतलब कैसे, किधर से ये बहक जा रहे हैं। अल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशा, अल्लाह कुशादा फैला देता है अपने रिस्क को जिसके लिए चाहता है, मिन इबाद ही अपने बंदों में से, वयक़दिरु लहू, और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है, चाहता है कुशादा कर देता है, और उसी के लिए चाहता है तो तंग कर देता है। इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, बेशक अल्लाह ताला हर चीज का जानने वाला है। वला इन सअलतहुम मन नज़्ज़ला मिनस समाई माअन, ऐ नबी अगर आप इनसे पूछें कौन है जो आसमान से बारिश नाजिल करता है, पानी उतारता है, फाहिया बिहिल अर्ज़ मिन बादि मौतिहा, फिर जमीन को उसके मुर्दा होने के बाद जिंदा कर देता है, कौन अगर बताओ, लयकूलुन्नल्लाह, ऐ नबी जरूर ये कहेंगे अल्लाह ही है, अल्लाह ही करता है। कुल, कह दो इनसे, पूछो इनसे, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है, बल अक्सरहुम ला यअक्लून, बल्कि इनकी अक्सरियत मेजॉरिटी समझती नहीं है, अकल नहीं रखती। वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहू व लईब, और नहीं है ये दुनिया की जिंदगी मगर एक खेल तमाशा। अल्लाह दुनिया की हकीकत बता रहा है जिससे इंसान इतनी मोहब्बत करता है, अल्लाह कह रहा है दुनिया की जिंदगी एक खेल तमाशा है, कोई भी खेल हो उसका एक दिन ओवर होता है, 10 दिन चले, 20 दिन चले, 1 महीना चले, साल चले, हर गेम का एक एंडिंग होता है, खत्म हो जाता है। तमाशा, कहीं कोई तमाशा लगा हुआ है, कोई आदमी कोई तमाशा दिखा रहा है, कुछ भी कर रहा है, लोग भीड़ लगी है, लोग जमा होकर के देख रहे हैं, लेकिन उसका एक टाइम होता है, तमाशा खत्म हुआ, लोग अपने अपने घर। अल्लाह फरमाता है दुनिया की जिंदगी ऐसे ही खेल तमाशा है, दुनिया की जिंदगी एक खेल तमाशा है, एक दिन खत्म हो जाएगी। वइन्नद्दारल आखिरत लहियल हैवान, और बेशक आखिरत का जो घर है ना यही असली जिंदगी है, लहियल हैवान, ये असल जिंदगी है। लौ कानु यालमून, काश कि ये लोग जान लेते इसको। फैदा रकिबू फिल फुल्क दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, ये मुशरिकीन का हाल, जब वो सवार होते हैं कश्ती में तो अल्लाह को पुकारते हैं उसके लिए, दीन को इबादत को खालिस करते हुए, एकदम कश्ती फंस गई भंवर में, मौत सामने दिखाई देने लगी तो अल्लाह को पुकारने लगी। और फितरत में, हर इंसान की फितरत में तौहीद है कि आयन टाइम पे सब भूल जाता है वो, अलम मनज्जा हम इलल बर्री, लेकिन जब हम उनसे निजात दे देते हैं खुशकी की तरफ, निजात पा गए, इजा हम युशरिकून, फिर वो शिर्क करने लगते हैं, लियकफुरु बिमा आतैना हम, ताकि वो कुफर करें, नाशुक्री करें जो हमने उन्हें दिया है, शिर्क करते हैं ताकि वो नाशुक्री करें जो हमने उन्हें दिया है। बोलिए तमत्तऊ, तो ठीक है, चाहिए कि वो फायदा उठा ले, चंद दिन फायदा उठा ले, फसौफ यालमून, जल्द ये लोग जान जाएंगे। अवलम यरौ अन्ना जालना हरमन आमिनन, क्या ये देखते नहीं, ये मुशरिकीन मक्का कुफार, ये देखते नहीं कि हमने बनाया एक बा अमन हरम, यानी जो मक्का है हमने इसको हरम और अमन की जगह बनाया। वो यतखत्तफु الناس من حولهم, और लोग उचक लिए जाते हैं इस मक्का के और चारों तरफ, इर्द गिर्द मक्का छोड़ के जितने और इलाके हैं, क्या ये लोग देखते हैं। और सही बात, अल्लाह ने मक्का को एक बहुत बड़ी फजीलत दिया था पहले से, जमाने जाहिलियत से हमें शुरू से ये मक्का को अल्लाह की तरफ से काबा की वजह से ये जो है उनको उनकी अहमियत समझी जाती थी कि काबा क्योंकि वहां था, इसलिए मक्का के वहां जो बाशिंदे थे लोग, मक्का वाले, उनका बड़ा एहतराम होता था।
उन पे आज तक मक्का में कभी कोई हमला नहीं किया, कभी कोई दुश्मन आया नहीं, कभी इस तरह से मतलब लूट मार, कभी ये काफिला जाता था मक्का से तो कभी इनको कोई छेड़ता नहीं था। हालांकि मक्का के इर्द गिर्द चारों तरफ बदअमनी थी, अल्लाह उसी को कह रहा है कि इसके इर्द गिर्द आप देख लो लोग उचक लिए जाते हैं, रास्ते में लूट लिया, मार लिया, डाका जनी, मक्का छोड़ के चारों तरफ आप देख लें यही सब माहौल है, लेकिन अल्लाह कह रहा है ये लोग देखते नहीं। क्या ये लोग देखते नहीं कि हमने ये मक्का को हरम और अमन की जगह बनाया, इसके चारों तरफ लोग उचक लिए जाते हैं। अफबिल बातिल युमिनूना व बिनिअमतिल्लाहि यकफुरून, क्या ये बातिल पर ईमान रखते हैं और अल्लाह की नेमत की नाशुक्री करते हैं। उमन अज़लम, इससे मालूम होता है कि अमन भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत, अमन, और अल्लाह ने वही याद दिलाया कि आज मक्का में तुम हो अमन। अमन किस वजह से है? ये काबा की वजह से, और काबा की अल्लाह का घर है, तो फिर तुम अल्लाह ही के साथ शिर्क कर रहे हो। ये काबा अल्लाह का घर, इसी में तुमने जो है भूतों को ला के रख दिया, और तुमको जो अमन व अमान इसी काबा की वजह से है, ये अल्लाह की देन है तुम्हारे लिए, तो तुम नाशुक्री करते हो अल्लाह तआला। अमन अज़ल्लम मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाह कदीबन, और उस आदमी से बड़ा जालिम कौन होगा जो झूठ गढ़े अल्लाह पर, या हक को झुठला दे, उकद्दम बिलहक लम्मा जाहू, या झुठला दे हक को जब उसके पास आ जाए। अलैसा फी जहन्नम मसबल लिल काफिरीन, क्या जहन्नम में नहीं है काफिरों का ठिकाना? इन सवाल है, मतलब है यकीनन जहन्नम ही काफिरों का ठिकाना है। वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो लोग हमारे रास्ते में मुजाहिदा करते हैं, कोशिश करते हैं, जो लोग हमारे रास्ते में पूरी कोशिश करते हैं दीन के रास्ते में, दीन के अल्लाह के दीन के खातिर जो मुजाहिदा करते हैं, कभी माल देना हुआ तो माल देना, हाँ कभी निकलना हुआ तो निकल जाने का, हाँ कभी जबान से बोलने की जरूरत पड़ी जबान से, मुजाहिदा कहते हैं कोशिश को, जिहाद कोशिश को। जो लोग हमारे रास्ते मुजाहिदा करते हैं, ये एक बड़ा लफ्ज है, सारी दीन के खातिर, अल्लाह के दीन के खातिर जो भी अल्लाह हमसे मुतालबा करे और हमसे जो जरूरत पड़ जाए हम उसको लगा दें, ये मुजाहिदा मुजाहिदा। कभी वक्त लगाना पड़ता है, कभी माल लगाना पड़ता है, कभी जिंदगी गंवाना पड़ता है। अल्लाह फरमाता है वल्लज़ीना जाहदू फीना, जो लोग हमारे रास्ते में कोशिश करते हैं, लनहदियन्नहुम सुबुलना, तो हम उन्हें अपने रास्ते की यकीनन हिदायत देते हैं, उन्हें रास्ता अपने रास्ते सीधे रास्ते की यकीनन हिदायत देते हैं। व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, और बेशक अल्लाह ताला एहसान करने वालों के साथ है, यानी नेकी करने वालों के साथ अल्लाह ताला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम। अब ये सूरह जो शुरू हो रही है सूरह रोम है, रोम एक मुल्क था, आप जानते हैं आज भी रोम या इस तरह से नाम थोड़ा सा रोम या इस तरह, ये रोम जो है एक अल्लाह के नबी वसल्लम की जिंदगी में दो सुपर पावर ताकत थी, दो मुल्क थे या दो शहर थे उस जमाने के अतबार से, आबादी के अतबार से पूरे अरब में जो दो थे जो बहुत सुपर पावर थे, और इनकी हमेशा आपस में ठनी रहती थी जंगें या आपस में दुश्मनियां। एक रोम था और एक जो है ईरान था, जिसको फारस कहा जाता था, फारस। तो ये दो ताकतें थी जो बड़ी ताकतें थी, बड़ी कुवतें थी, इसी को कैसर किसरा भी कहा जाता था, जो लकब के अतबार से कि रोम और फारस के, रोम फारस अभी ईरान हो गया, पहले फारस उसको कहा जाता था, तो रोम और फारस या ईरान आप कह लें, इसी को कैसर किसरा, एक एक जो है रोम के बादशाह को कैसर और वहां के बादशाह को किसरा, ये लकब था उनका, जैसे मिस्र के बादशाह को फिरौन कहा जाता था, जो भी वहां पैदा, जो भी वहां बादशाह बनता था। तो ऐसे दो ताकतें थी, रोम और फारस या ईरान आप कह लें। तो रोम के जो लोग थे ना आमतौर पर, वो सब ईसाई थे, और ईसाई चूंकि पहले से आखिरत मानते थे, मरने के बाद जिंदगी मानते थे, उनके पास किताब थी, और वो शिर्क के एतबार से जो है मुशरिकिन की तरह नहीं थे, आखिरत मानना उनके यहाँ था और उनके पास आसमानी किताबें थी, तो गोया कि वो इस तरह से मामला था। और जो फारस था या ईरान आप कह लें, ये पूरा मुल्क बुत परस्त था, बुत परस्त था, या इस तरह से आग की पूजा करता था, आग की यानी मजूसी एतबार से आग की पूजा करना, और आखिरत नहीं मानता था। तो अब जाहिर है कि हर आदमी अपने अकीदे वाले से मोहब्बत करता है, जो आदमी, तो मुशरिकी ने मक्का जो थे, मक्का के लोग, अब मक्का में दो ग्रुप था, एक मुसलमानों का था, एक कुफार का था। तो कुफार की जो कुफार आमतौर पर इनके दिलों में हमेशा ईरान या फारस की तरफ इनकी मोहब्बत रहती थी कि ये लोग जीतते हैं, क्यों? क्योंकि तो उनका भी अकीदा वही था जो इनका था, ये लोग भी आखिरत नहीं मानते थे, वो भी आखिरत नहीं मानते थे, वो लोग, ये लोग बुत परस्ती करते थे शिर्क में, और वो लोग आग की पूजा करते, मजूसी या जो भी मतलब गैरुल्लाह की इबादत करते थे। तो अकीदे के अतबार से दोनों एक तरह से सिमिलर था इनका मामला, इसलिए ये उनको ज्यादा पसंद करते थे। लेकिन जो मुसलमान मक्के में थे,
वो लोग जो है और रोम के लोगों को ज्यादा पसंद करते थे क्योंकि वो ईसाई थे और किताब वाले थे और आखिरत मानते थे और वो भी अल्लाह ताला पर ईमान रखते थे। इस एतबार घर से उनके दीन में बिगाड़ आ गया था लेकिन बुनियादी तौर पर वो भी मानते थे आखिरत को। तो अब ये दोनों मुसलमान और कुफार जो मक्का में थे ना, अब ये दो ग्रुप है और दोनों ग्रुप अपने अपने दिल में, जैसे होता ना कि भाई कौन आदमी किससे, अलग अलग पार्टियां होती हैं, अलग अलग जमात, हर आदमी के दिल में किसी ना किसी का वो होता है। तो ऐसे मुसलमान ज्यादातर उनका लगाव था रोम से। तो ऐसा क्या हुआ इत्तेफाक से कि दोनों दोनों मुल्क में जंगें हुई। मैं इसलिए बता रहा हूँ आगे का कि आपको बताना पड़े, रोम और ईरान में जंग हुई और ऐसा हुआ कि ईरान गालिब आ गया, फारस गालिब आ गया और जो है उस वक्त रोम हार गया, मगलूब हो गया, बहुत नुकसान हुआ उसका। अब मुसलमान मोमिन जो है ना, ये जो कुफार से मक्का में बहुत खुश हुए क्योंकि तो इनकी पार्टी जीत गई थी, जिससे इनकी दिली मोहब्बत थी वो गालिब आ गए कि जीत गए, ईरान जीत गया था, गालिब आया और बहुत पूरा नुकसान किया, बहुत ज्यादा लूटा मारा। और मुसलमानों को थोड़ा तकलीफ हुई क्योंकि इनके थोड़ा सा जो दिल में इनका रुझान था उधर, भाई वो भी आखिरत मानने वाले थे, इनको तकलीफ हुई। तो अल्लाह ताला ने उस वक्त ये आयतें नाजिल किया कि बहुत जल्द ऐसा है कि रोम गालिब आ जाएगा, बहुत जल्द ऐसा होगा। आज तो ठीक है रोम हार गए हैं रोम वाले, लेकिन बहुत जल्द आगे चल करके रोम जो है ईरान पे गालिब आ जाएगा, फारस पे गालिब आएगा। तो सहाबा को थोड़ा खुशी भी हुई और हजरत अबू बकर ने जाकर के मुशरिकीन से वादा भी कर लिया, बहुत जल्द यानी जो है हम जो है या ये जो रोम के लोग वापस गालिब आएंगे, और इतने सालों का बाकायदा उन्होंने वो भी किया। और हुआ भी, अल्लाह ने बाद में फिर 10 साल के अंदर अंदर पूरा मामला पलट गया और जो है फिर पूरा वो गालिब आ गए। तो उसी का जिक्र है, अलिफ लाम मीम, ग़ुलिब फिर रोम, रोमी मगलूब हो गए, रोमी हार गए, फी अदनल अर्दी, सबसे करीब जमीन में, हुआ मिम्बादी ग़लबिहिम फयग़लिबून, और वो अपने मगलूब होने के बाद अनकरीब गालिब आ जाए। ये अल्लाह का वादा था कि ये हारने के बाद बहुत जल्द गालिब आ जाएंगे, फी बिज़ई सुनीन, चंद सालों में, लिल्लाहिल अम्रो, अभी चंद साल, जो बिजा आर्मी में बिजा आता है बिजा, चंद सालों में, ये 10 से कम आता है, 10 से कम, करीब करीब 10 यानी 9 साल, करीबन करीबन 9 तक आता है, 1 से लेकर 9 तक, तो इसके बीच में। तो अल्लाह ने कहा कि चंद सालों में ये लोग फिर वापस गालिब आ जाएंगे। लिल्लाहिल अम्रो मिन क़ब्लु व मिन बादु, अल्लाह ही के लिए सारा अख्तियार है पहले भी और बाद में भी। वयौमैदिन यफ़रहुल मुमिनून, और उस दिन मोमिन खुश हो जाएंगे, उस दिन मोमिन खुश हो जाएंगे। और ऐसा हुआ भी, यकीनन जो है वापस जो है रोमी गालिब आए, और ऐसे वक्त में गालिब आए जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया के मौके, इधर मुसलमान भी पूरी तौर पे यानी हिजरत हुई, अब जाहिर बात है उसके बाद हिजरत हुई, मक्का में, मक्का से निकल कर नबी मदीना में आ गए, और इस तरह से फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिहाना अंदाज में मक्का में 8 साल के बाद जो है आपने मक्का फतह किया। तो पूरा मामला पलट गया कि मतलब इधर मुसलमान भी गालिब आ गए, मक्का इनके हाथ में आ गया, और उधर रूमी मगलूब हो गए। तो अल्लाह ने पहले यौमैदिन यफ़रहुल मोमिन, उस दिन मोमिन खुश हो जाएंगे। तो बाज़ उलमा ने यह भी कहा कि दोनों एक साथ हुआ कि मक्का भी फतेह हुआ, मोमिनों के हाथ में आया, और उसके बाद रूमी भी जो है वापस फारस पे या ईरान पे बहुत बुरी तरह से वो लोग आपस में लड़े और वो गालिब आ गया। बेनसरिल्लाह, अल्लाह की मदद से, यंसुरु मन यशा, वो मदद करता है जिसकी चाहता है, वो अज़ीज़ुर रहीम, और वही गालिब और निहायत रहम वाला, अल्लाह जिसकी चाहे मदद करता है, कभी अल्लाह काफिर की मदद कर देता है वो गालिब आ जाता है। यहाँ दुनियावी एतबार से मदद का जो मामला है, लड़ाई के मामले में कोई कभी जीतता है तो कभी भी जीतता है, वो भी अल्लाह के हुक्म से ही जीतता है। वादल्लाह, अल्लाह का वादा है, ला युखलिफुल्लाहु वादहु, और अल्लाह अपने वादा के खिलाफ वर्जी नहीं करता, वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते, यालमून ज़ाहिरन मिनल हयातिद दुनिया, वो दुनिया की जिंदगी में से जाहिर को जानते हैं, दुनिया की जिंदगी में जो ऊपर ऊपर है, जाहिरी चीज है, जाहिरी जीनत खूबसूरती, सिर्फ यही उनको मालूम है। वहम अनिल आखिरत हुम गाफिलून, लेकिन वो आखिरत से बिल्कुल गाफिल है, दुनिया की चमक दमक जाहिरी चीजें बस किसी यही चीज उनको मालूम है, लेकिन इसके पीछे जो हकीकत है कि मरने के बाद जो असल जिंदगी है, यकीनन बहुत से लोग उससे गाफिल हैं। अवलम यतफक्करु फी अनफुसिहिम, क्या इन्होंने अपने दिलों में गौर नहीं किया, अपने अंदर गौर नहीं किया, मा खलक अल्लाह समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक वाजली मुसम्मा,
कि नहीं पैदा किया अल्लाह ने आसमान और जमीन को और इसके दरमियान जो कुछ है मगर हक के साथ और एक मुकर्रर वक्त तक के लिए अल्लाह ने आसमान और जमीन को। अल्लाह ने कहा क्या ये लोग अपने अंदर गौर नहीं करते, यानी कि इंसान अपने अंदर भी देखे, अपनी पैदाइश देखे, अपने अंदर गौर करे, अपने जिस्मों को देखे, अपनी उंगलियों को देखे, हाँ अपने अंदर गौर करे, पहचान जाएगा अल्लाह ताला को। और अल्लाह ने आसमान और जमीन को बेकार थोड़ी एक मुकर्रर वक्त तक के लिए पैदा किया है। वल्लिना कसीरा मिन अन्नासि बिलिक़ाइ रब्बिहिम काफिरून, और बेशक लोगों की अक्सरियत जो है वो अपने रब की मुलाकात का इनकार करती है, यानी अक्सरियत जो है आखिरत को नहीं मानती। आज भी कितने लोग हैं, आज भी इंसानी समाज में, मुसलमान को आप छोड़ें, इसके अलावा जो कितने भी लोग हैं आज, यानी अक्सरियत आज इंसानियत की जो है लोगों में जो आखिरत मानने वाली नहीं, मरने के बाद दोबारा उठना कितने भी गैर मुस्लिम कहाँ मानते हैं, क्योंकि मरने के बाद कोई क्या बन जाएगा, कोई क्या बन जाएगा, अलग अलग जाना उनके गुनाहों के अतबार से अलग अलग बाद में जिंदगी होती है, कोई कुछ बन जाता है, कोई बंदर बनता है, कोई क्या बनता है, कोई क्या बनता है, आप पढ़ें किताबें उनकी। तो मतलब आखिरत का जो अकीदा है ना, एक इंसान को ना बहुत ही पाबंद करता है, जिंदगी में नेक बनाता है। अवलम यसीरू फिल अर्द, क्या ये लोग जमीन में चलते फिरते नहीं, फयंदुरू कैफा काना आकिबतुल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, तो ये देखें, फयंदुरू देखें कैसे कैसा अंजाम रहा है उन लोगों का जो इनसे पहले थे, कानू अशद्द मिनहुम कुव्वतन व असारुल अर्द व अमरूहा, अल्लाह कह रहा है ये मक्का वाले क्या जमीन में चल फिर के देखते नहीं कैसा उनका अंजाम रहा जो पहले थे, कानू अशद्द मिनहुम कुव्वतन, वो इनसे ज्यादा कुव्वत में ताकत में इनसे ज्यादा सख्त थे, यानी इनसे ज्यादा सख्त थे कुव्वत और ताकत में, और उन्होंने जमीन को फाड़ा, व आसा व असारुल अर्द व असारुल अर्द, और उन्होंने जमीन को फाड़ा, व अमरूहा और उसकी उसमें तामीर किया, इतने सारी जो है उन्होंने तरक्किया किया, बहुत सारी बिल्डिंगें बनाई, अक्सर मिम्मा अमरूहा, उससे ज्यादा उन्होंने तामीर किया जो इन्होंने किया है। अल्लाह ताला मक्का वालों से कह रहा है तुमसे पहले जो लोग थे इतनी कुव्वत और ताकत वाले थे, उन्होंने जमीन को फाड़ा, यानी जमीन फाड़ करके उसके अंदर क्या क्या उसने बहुत सारी चीजें निकाला उन्होंने, और अमरूहा अमरूहा और उसके अंदर आबाद किया उन्होंने बहुत सारे घर बिल्डिंग, कितना पुरानी निशानियां बनाया उन्होंने, वजातहुम रसूलहुम, उनके पास भी उनके रसूल आए थे, बिल बय्यिनात वाज़ह निशानियां लेकर के, फमा काना अल्लाहु लियज़लिमहुम, तो अल्लाह ने उन पर जुल्म नहीं किया था, वलकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया था। यहां बताने का मकसद ये जो कंपेयर कर जो मक्का के मुशरिकीन अपने माल दौलत और बहुत सारी चीजें इनके पास जो घर मकान बिल्डिंग जो इनके पास जो बहुत ज्यादा ये लोग इतराते हैं, अल्लाह करा इनसे ज्यादा पहले लोग गुजर चुके हैं जिनके पास इनसे ज्यादा था, और तरक्की उन्होंने बहुत किया जमीन में और कैसे कैसे इमारतें बनाई उन्होंने, लेकिन उन्होंने भी झुठला दिया रसूलों को, उनका अंजाम किया हुआ, जरा ये लोग चल फिर के देखते नहीं, कौमे समूद है, कौमे आद है, हाँ कौमे सवाले है, कौमे शुएब है, सुमकान आसिबीन उन लोगों का अंजाम जिन्होंने बुराई की, बहुत बुरा ही हुआ, जिन लोगों ने बुराई किया था उनका अंजाम बहुत बुरा हुआ, अनकद्दबू भी आया किल्ला, उन्होंने झुठला दिया अल्लाह की आयतों को, कानू भी यस्तहज़िऊन और वो उसका मजाक उड़ाया करते थे। अल्लाह यब्दउल खल्क थुम्मा युईदुहू, अल्लाह ही है जो पैदाइश में इब्तिदा करता है, किसी भी चीज की पैदाइश में शुरुआत वही करता है, थुम्मा युईदुहू फिर वही उसे लौटाएगा, थुम्मा इलैहि तुर्जऊन, ये आयत बार बार कई बार आ चुकी है, यब्दउल खल्क थुम्मा युईदुहू, पहली बार भी वही पैदा करता है दोबारा लौटाएगा भी, थुम्मा इलैहि तुर्जऊन फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे, वयौम तक़ूमु अस्साअतु युब्लिसुल मुजरिमून, और जिस दिन क़यामत कायम होगी मुजरिम ना उम्मीद हो जाएंगे, जाहिर है वहां तो कोई उम्मीद नहीं है अपने इस्लाह करने की, अपने अपने अमल को सुधारने की कोई उम्मीद नहीं है, तो ना उम्मीद का मतलब ये कि आप सुधारने का मौका नहीं है, दुनिया में मौका होता है, एक आदमी के पास मौका है, गलती हो गई सुधार सकता है, हाँ एक बच्चा फेल हो गया, अगर एग्जाम में एक आदमी फेल हो गया तो अगले साल पास हो सकता है, अपनी गलती सुधार करके वापस जो है अच्छा मार्क्स ला सकता है, लेकिन जिंदगी खत्म हो गई तो फिर तो आपसे कुछ मौका खत्म हो गया, तो वही कहा जा रहा है कि जो है उस दिन मुजरिम जो है मायूस ना उम्मीद हो जाएंगे, वलम यकुल लहुम मिन शुरकाइहिम, और नहीं होगा उनके शुरका शरीकों में से कोई शुफाओ जो उनकी सिफारिश करे,
कोई उनके शरीकों में से कोई उनका सिफारशी नहीं होगा। वकानो बिशुरकाइहिम काफिरीन, और वो अपने शरीकों से मुनकिर हो जाएंगे, जिन्होंने उन्हें पुकारा था वो खुद इनके इनकार करने वाले बन जाएंगे। वयौम तक़ूमुस सा'अतु यौमैदिन यतफर्रकून, और जिस दिन क़यामत कायम होगी उस दिन वो अलग अलग हो जाएंगे। यतफर्रकून, अलग अलग हो जाएंगे, सब इंसान एक साथ थोड़ी होंगे। मोमिन अलग हैं, काफिर अलग हैं, मुशरिक अलग हैं, उसमें अलग अलग जो है सारी चीजें सब अलग अलग हो जाएंगे। और जब अभी अल्लाह ने कुरान में कहा है वमताज़ुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, कि ऐ मुजरिमो सब अलग अलग तुम जो है अलग हो जाओ। अल्लाह कह रहा कि उस दिन अलग हो जाएंगे। अम्मल लदीना आमनू व अमिलुस सालिहात, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, फहुम फी रौज़तिन युहबरून, वो आलीशान बाग में खुश खुर्रम होंगे, एकदम आलीशान बाग में एकदम खुश होंगे। अम्मल लदीना कफरू व कज़्ज़बू बि आयातिना व लिक़ाई व लिक़ाइल आखिरती, और जिन लोगों ने कुफ्र किया, जिन लोगों ने इनकार किया कुफ्र, व अम्मल लदीना कफरू, और जिन लोगों ने कुफ्र किया और झुटला दिया हमारी आयतों को और आखिरत की मुलाकात को झुटला दिया, फौलाइका फिल अज़ाबी मुहदरून, तो यही लोग हैं जो अजाब में हाजिर रखे जाएंगे, यानी हमेशा अजाब जो है इनके पास ही रहेगा, या ये लोग हमेशा अजाब में हाजिर रखे जाएंगे। सुबहानअल्लाह, तो अल्लाह पाक है, या पाकी और तस्बीह अल्लाह ही की है। ही न तुम सूना वही न तुस्बिहून, जब तुम सुबह, जब तुम शाम करते हो और जब तुम सुबह करते हो, यानी अल्लाह ही के लिए तस्बीह है, अल्लाह ही की पाकी है जब तुम सुबह करते हो, जब तुम शाम करते हो। वलहुल हम्द फिस समावाति वल अर्ध, और उसी के लिए हम्द है आसमान और जमीन में। व अशियन व हीन तुज़हरून, पिछले पहर यानी जमीन के पिछले पहर भी, और जब तुम जुहर के वक्त दाखिल होते हो, यानी जो है इसमें भी एक हिस्सा जो है सूरज ढलने के बाद का है और एक हिस्सा सूरज ढलने के पहले का है, तो सूरज निकलने के बाद का एक हिस्सा है और सूरज ढलने के बाद, तो दोनों वक्त में अल्लाह कह रहा है हम्द अल्लाह ही के लिए आसमान और जमीन में, पिछले पहर भी और जहर के वक्त भी। इसमें उलमा ने कहा कि इशारा इसमें गोया कि कई नमाजों का आ जाता है, जहर भी है, जहर के बाद असर है, सुबह शाम में जो है फजर, और उसके बाद जो है मगरिब के बाद जो है इशा, और तो मतलब इशारा है। हालांकि ये भी हो सकता है कि सुबह शाम के जो अस्कार हैं, एक बंदा सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह और जो है अल्लाह की तहमीद, अल्लाह की हम्द बयान करें, तो बहुत कीमती चीज़ है कि सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह और अल्लाह की हम्द बयान की जाए। युखरिजुल हय्या मिनल मय्यिति, वो निकालता है जिंदे को मुर्दा से, और वह युखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और मुर्दे को जिंदा से, वह युहयिल अर्ध बादा मौतिहा, और वही है जो जमीन को उसके मुर्दा होने के बाद जिंदा करता है। वकज़ालिका तुखरजून, और इसी तरह तुम भी निकाले जाओगे। मिन आयातिही अन खलकुकुम, अब देखिए यहां से अल्लाह की कुछ निशानियां बताई जा रही है बहुत ही गौर करने वाली। मिन आयातिही अन खलकुकुम मिन तुराबिन, और उसी अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने तुमको मिट्टी से पैदा किया, पहले शुरुआत तुम्हारी इंसानी शुरुआत मिट्टी से, तुम ईदान तुम बशरुन, फिर तुम एक इंसान, फिर अचानक तुम एक इंसान हो, बशर हो, अब तुम क्या हो, एक इंसान हो। तंतशिरून, तुम जो फैल रहे हो, यानी मिट्टी से शुरुआत किया अल्लाह ने, फिर तुमको एक इंसान बनाया, यानी उसके बाद जो नस्ल चली मिट्टी से, मिट्टी के बाद फिर नुतफे से, फिर तुम जमीन में फैल रहे हो, अल्लाह की निशानियों में से। मिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अन्फुसिकुम अज़वाजा, और उसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारे ही में से तुम्हारी बीवी बनाया, तुम्हारा जोड़ा बनाया। लितस्कुनू इलैहा, ताकि तुम उसके उसकी तरफ सुकून अख्तियार करो, सुकून हासिल करो। देखिए कितनी अल्लाह की कितनी बड़ी निशानियां, किसी अल्लाह ने जोड़ा किसी और मखलूक से नहीं बनाया, और हो सकता भी नहीं, इंसान सुकून हासिल नहीं कर सकता है, उसको उनसियत नहीं मिल सकती। अल्लाह ने कहा अल्लाह की निशानियों में से है, उसने जोड़ा तुम्ही में से बनाया ताकि तुम सुकून हासिल करो। और जाला बैनकुम मवद्दतन व रहमा, और इतना ही नहीं, सिर्फ जोड़ा ही बनाया बल्कि तुम्हारे दरमियान मवद्दत और रहमत पैदा कर दिया। मवद्दत महब्बत, बहुत ज्यादा मोहब्बत, व रहमतन और रहमत मेहरबानी, रहम करना एक दूसरे पर, ये कौन करता है, ये अल्लाह करता है। दो जोड़े अजनबी, दोनों के माँ बाप अलग, दोनों का नसब अलग, दोनों का खानदान अलग, लेकिन जब अल्लाह ताला उनको रिश्ते इस दवाज में जोड़ देता है, तो अल्लाह ताला की इतनी बड़ी कुदरत और इतनी बड़ी उसकी निशानी है कि दोनों में इतनी मोहब्बत और इतनी रहमत पैदा कर देता है कि दोनों एक दूसरे के इतने करीब हो जाते हैं कि एक दूसरे पर रहम करने लगते हैं।
एक दूसरे पर तकलीफों में देख कर रहम आने लगता दुश्मन। मोहब्बत कौन डालता है? ये अल्लाह कह रहा है डालता कौन है, ये अल्लाह करता है। कि दो अजनबी जब रिश्ते इस दवाज में आते हैं तो कितनी मोहब्बत हो जाती है। इन फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन यतफक्करून, और बेशक इसमें एक निशानी है गौर व फिक्र करने वाली कौम के लिए, सोचने वालों के लिए। जो आदमी बस खा पी करके जानवर की तरह मस्त हो जाए, उसको कोई फिक्र नहीं, उसको क्या निशानी है? जानवर और गौर व फिक्र करने वाले मोमिन में फर्क तो यही है ना। मोमिन जो होता है हर नेमत में गौर करता है, गौर व फिक्र करता है। तो मिन आयात ही खल्क समावात व अर्ज़, और उसकी निशानियों में से है कि उसने आसमान और जमीन को पैदा किया। इख्तिलाफ अलसिनतिकुम व अलवानिकुम, देखिए आसमान और जमीन पैदा किया और इख्तिलाफ अलसिनतिकुम व अलवानिकुम, और तुम्हारी जबान और तुम्हारे रंग को मुख्तलिफ कर दिया, अलग अलग तुम्हारे रंग और जबानें अलग अलग रख दिया। देखिए अल्लाह की, देखिए जमीन व आसमान पैदा किया, इसमें कितनी बहुत सारी चीज नेमतें इसके अंदर हैं, लेकिन अल्लाह ने दो नेमत का खास तौर पर जिक्र किया, जबान और रंग। तो आप सोच लें, इसमें जितना भी गौर करते जाएं आपके दिमाग खुलते चले जाएंगे। आज कितनी जबानें अल्लाह तआला ने रखी हैं, कितनी जबानें, अलग अलग जबानें क्यों रखी अल्लाह ताला ने? ताकि भाई जहां का इंसान होगा, जिधर होगा, अलग अलग जबाने और रंग भी अलग अलग। लेकिन कोई रंग किसी से मिलता नहीं है, कोई आदमी ऐसा नहीं होगा। इतने रंग आप देखिए, काला एकदम काला, सांवला सफेद एकदम सफेद, या और कम और कम, और एक ही रंग के अगर हजारों लोग हो जाए तो सबकी शक्ल अलग अलग है। रंग एक ही लेकिन शक्ल अलग है। क्या अल्लाह ताला की कुदरत! अल्लाह ने कहा तुम्हारी जबान है, तुम्हारे रंग को अल्लाह ने तनव्वो अलग अलग रखा, मुख्तलिफ। मिट्टी एक है, पानी एक है, आप देखिए पानी एक है, मिट्टी एक है, लेकिन रंग अलग है, जबानें अलग है। अरबी है, फारसी है, अंग्रेजी है, अंग्रेजी, हिंदी, जापानी, तुर्की, हबशी, चीनी है, रूसी है, फ्रांसीसी है, जर्मनी, स्पेनी, कितनी जबानें आप देखिए और रंग आप देखिए। इन फी ज़ालिका लआयातिल लिलआलिमीन, बेशक इसमें निशानी है, बहुत बड़ी निशानी है किनके लिए? आलिमीन, आलिम जानने वालों के लिए, जो यकीनन जानते हैं। और मिन आयातिही मनामुकुम बिललैल वन नहार, और उसकी निशानियों में से है तुम्हारी नींद, तुम्हारा सोना, तुम्हारा जो सोना जब तुम सोते हो ना, ये भी अल्लाह तलाश करते हो, ये भी निशानी में से। अगर अल्लाह ने रात नहीं बनाया होता, नींद अगर नहीं, आप बताइए नींद निशान अल्लाह की निशानी नहीं? बहुत बड़ी, जिनको नींद नहीं आती आप पूछिए, कितने लोगों को नींद की गोली खानी पड़ती है, हाँ नींद की गोलियां खाते हैं। नींद आना ये खुद अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी है, अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत। अल्लाह कह रहा उसकी निशानियों में से तुम्हारी नींद, तुम्हारा सोना रात में, और दिनों में तुम्हारा अल्लाह का फजल तलाश। इन फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन यस्मऊन, बेशक इसमें निशानी है उन लोगों के लिए, जो उस कौम के लिए जो सुनते हैं, जो अल्लाह की आयात सुनते हैं, तिलावतों को सुन करके गौर करते हैं, हक बात सुनते हैं, गौर करते हैं। और मिन आयातिही युरीकुमुल बर्क़ खौफ़ तमा, और उसी की निशानियों में से जो तुमको दिखाता है, तुमको दिखाता है बिजली। अल्लाह तुमको बिजली दिखाता है ना, ये निशानी अल्लाह की। अल्लाह तुमको बिजली दिखाता है कैसे? समा, डर और लालच के साथ। बिजली चमकती है तो एक खौफ, एक लालच होती है, लगता है हमारी साइड बिजली की चमक देख करके बारिश की लालच पैदा होती है। लेकिन अगर ज्यादा कड़कने लगी वही बिजली तो डर भी पैदा होता है। अल्लाह कह रहा है डर और लालच दोनों के साथ अल्लाह तुमको बिजली दिखाता है। ईमान, और वो नाजिल करता है आसमान से पानी को, तो वो जिंदा करता है जमीन को उसके मुर्दा होने के बाद। इन फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन याक़िलून, बेशक इसमें बहुत बड़ी निशानी है अकल रखने वाले कौम के लिए, अकल रखने वाले लोगों के लिए। और मिन आयातिही अन तक़ूमा अस्समाउ वल अर्ध बि अम्रिही, और उसकी निशानियों में से है कि उसने आसमान और जमीन को अपने हुक्म से कायम कर दिया है। आसमान कायम है, जमीन टिकी हुई है, किसका हुक्म किसका है? अम्रिही, आदमी को आसमान और जमीन को अपने हुक्म से कायम करके रखता है। तुम मैदा दावतम मिनल अर्दी,
फिर जब वो तुम्हें जमीन से एक ही दफा पुकारेगा क़यामत के दिन, जब तुम्हें वो एक ही दफा बुलाएगा क़यामत के दिन, तुम तखरुजून, तो तुम अचानक निकल आओ, अल्लाह कराए तुम अचानक निकल के आओ, सुर फूका जाएगा एक बैग, एक ही बार सुर फूका जाएगा, सब के सब इसी जमीन से निकल के फटाफट फटाफट अपनी खबरों से जमीन फटना शुरू हो जाएगी, और लोग निकल निकल करके अल्लाह कराए वो तुम्हें बुलाएगा एक ही मरतबा, तुम जमीन से एक ही मरतबा बुलाएगा और तुम निकल के चले आओ। वला हु मन फिस समावाती वल अर्ज, और उसी के लिए है आसमान और जमीन में जो कुछ है, कुल्लु लहू कानितून, और सब उसी के फरमा बरदार है, पूरी कायनात उसकी फरमा बरदार है। वहुअ अल्लज़ी यबदाउल ख़ल्क़ा थुम्मा युईदुहु, ये कोई जुमला है, इतनी बार ये जुमला आ रहा है कि अल्लाह ताला मरने के बाद दोबारा जिंदगी है, आखिरत है, हिसाब किताब है, इसको बार बार ज़हन में अल्लाह बैठाना चाहता है, जिंदगी सुधार लो, ये दुनिया की जिंदगी चंद रोजा है, आखिरत है, मानो। वहुअ अल्लज़ी यबदाउल ख़ल्क़ा, वही वो अल्लाह है जो पहली बार पैदा करता है, थुम्मा युईदुहु, फिर दोबारा लौटाएगा, लौटाएगा। वहुअ अहवनु अलैहि, और वो उस पर बहुत आसान है, दोबारा लौटाना उस पर बहुत आसान है। वलहुल मसलुल आला फिस समावाती वल अर्दी, और अल्लाह करा आसमान और जमीन में सबसे ऊंची शान उसी की है, आसमान और जमीन में सबसे ऊंची मिसाल शान अल्लाह की है। वहुल अजीजुल हकीम, और वो बहुत गलबे वाला और हिम्मत वाला है। ज़रा वलकुम मसलन मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे लिए मिसाल बयान कर रहा है, यानी उसने तुम्हारे लिए खुद तुम्ही में से एक मिसाल बयान किया है, अल्लाह तआला तुम्हारे लिए तुम्हीं में से एक मिसाल बयान कर रहा है। अल्लकुम मिम्मा मलकत अयमानुकुम, क्या तुम्हारे लिए है, मिम्मा मलकत अयमानुकुम, जो तुम्हारे हाथ जिसके मालिक हैं, तुम्हारे हाथ जिसके मालिक हैं मतलब तुम्हारे गुलाम, क्या तुम्हारे गुलामों में से कोई है, मिन शुरका, शरीकों में से, मिम्मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुमको रोजी दिया है उसमें, फान तुम फी है सवा, तो तुम उसमें बराबर हो। से पहले भी इस तरह की आयत आ चुकी है पहले कि अल्लाह ने मिसाल दिया, तुम्हारे जो गुलाम है वो तो तुम्हारे जो गुलाम है, और तुमको जो अल्लाह ने रोजी दिया है माल दौलत अख्तियार पावर, क्या तुम अपने गुलाम को अपने उस पावर में शरीक समझते हो, क्या तुम्हारा गुलाम भी उतना अख्तियार रखता है जितना तुम उसको अपना पार्टनर समझते हो अपने अख्तियार में, नहीं। अल्लाह बार बार इसको, तो पहले भी कई बार गुलाम और मालिक की मिसाल है, हमारे पास अल्लाह ने बहुत दिया है, रिस्क दिया है, माल दिया है, तो तुम क्या उन्हें शरीक समझते हो अपने अपने उस माल में, अपने अख्तियार में, अपने पावर में, अपने उस पूरे जो है जो तुम्हारा पूरा दबदबा है, तुम शरीक उनको समझते हो, शरीक अपना बराबर का शरीक समझते हो, बराबर बराबर। अल्लाह ने कहा तखाफूनहुम, तुम डरते हो उनसे, तखीफतिकुम अनफुसकुम, जैसे तुम अपने आप से डरते हो, जैसे तुम अपने सारे मामले में डरते हो भाई तुम्हारे पास अल्लाह ने बहुत दिया है, ऐसे तुम उनसे भी डरते हो कि वो तुम्हारे माल में तुम्हारे अख्तियार में शरीक ना हो, डरते हो तुम। कदालिका युफस्सिलुल आयाति लिक़ौमिन याक़िलून, इसी तरह हम बयान करते हैं खोल खोल के अपनी आयतें अकल रखने वाली कौम की। क्यों मिसाल दिया अल्लाह ने, अकल क्या है, गौर करे आदमी, जब हमारे अपने माल में हमारा गुलाम शरीक नहीं है और हम उसे अख्तियार नहीं देंगे और बराबर का शरीक नहीं करते, तो जो हमारे पास अल्लाह की कायनात, हमारे पास जो बहुत सारी अल्लाह ने हमको पैदा किया इस जिंदगी में नेमतें दिया, तो हम अल्लाह के साथ जो शरीक कर रहे हैं, अल्लाह मालिक है पूरी कायनात का, अल्लाह पूरी कायनात का बादशाह है, जमीन आसमान में सब कुछ उसका है, तो हम कायनात की मखलूक को अल्लाह का शरीक कर दे रहे हैं, तो ये नाइंसाफी नहीं है। अपने माल में हम गुलाम को शरीक नहीं करते और अल्लाह की कायनात में अल्लाह ही की बनाई हुई चीजें अल्लाह की मखलूक को अल्लाह का शरीक कर रहे हैं, कहाँ की ना कहाँ की इंसाफ है, कहाँ का इंसाफ है ये। बल इत्तबअल्लज़ीन ज़लमू अहवाहुम, बल्कि उन्होंने इत्तिबा किया, बल इत्तबअल्लज़ीन ज़लमू अहवाहुम, ज़ालिमों ने इत्तिबा किया अपने ख्वाहिशात की बगैर इल्म के, यानी जिन लोगों ने जुल्म किया है उन्होंने अपने ख्वाहिशात की इत्तिबा किया है बगैर इल्म, इल्म नहीं उनके पास इल्म नहीं है, सिर्फ ख्वाहिशात हैं, तमन्नाएं हैं, उन्होंने अपने ख्वाहिशात की इत्तिबा किया। फमन यहदी मन अदल्लल्लाह, तो जिसे हिदायत, फमन यहदी मन अदल्लल्लाह, तो कौन हिदायत देगा उसे जिसे अल्लाह गुमराह कर दे, अल्लाह जिसको गुमराह कर दे कौन है जो उसे हिदायत दे सकता है। उमा लहुम मिन नासिरीन, और नहीं है उनके लिए कोई मदद करने वाला, या नहीं होगा कोई मददगार या मदद करने वाला, जाहिर है जिसको अल्लाह गुमराह कर दे। आप समझाते रहें, शिर्क की सारी दलीलें देते रहे शिर्क के खिलाफ,
लेकिन जो नहीं मानने वाला अल्लाह ने जिसको गुमराह कर दिया वो कोई माने, आप सारी दलीलें दे दें शिर्क के खिलाफ समझा दें लेकिन कुछ समझ में आने वाला उसको नहीं, वो जो करता आया वही करे। बाकी मुझा दीन हनीफ, आए नबी आप अपने चेहरे को सीधा रखें, अकीम वजह का आप कायम करें, सीधा रखें अपना चेहरा, लिद्दीनी दीन के लिए, हनीफन हनीफ, हनीफ कहते हैं सबसे कट के एक का होना, एकदम सबसे कट के दीन के लिए आप अपना चेहरा कायम कर लें, सीधा रखें। फितरतल्लाहि लती फतरन्नास अलैहा, अल्लाह की उस फितरत के मुताबिक, फितरतल्लाह अल्लाह की उस फितरत के मुताबिक, अल्लती फतरन्नास अलैहा जिस पर उसने लोगों को पैदा किया है, जाहिर है फितरत क्या है, तौहीद। अल्लाह ने सारे से क्या कहा जाता है, हर बच्चा जो पैदा होता है, हर बच्चा पैदा होने वाला बच्चा जो होता है वो इस्लाम पर पैदा होता है, मतलब क्या है कि वो फितरत, फितरत का मतलब जो पैदाइशी एतबार से उसके दिल में अल्लाह ताला, उसके जहन में या तौहीद जो है ना, एक अल्लाह की बड़ाई, एक अल्लाह की इबादत और उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना, ये हर इंसान की फितरत में है। लेकिन वो जब बच्चा पैदा होता जिसके यहाँ वो बढ़ता है धीरे धीरे, लोग अपने अकीदे और अपने दीन और अपने मजहब के एतबार से उसको ढाल लेते हैं। लेकिन अगर वो पैदा हुआ शुरू से ही उसको तौहीद समझा दी जाए तभी इनकार नहीं करेगा। ये बताने का मकसद है कि अल्लाह ने फितरत पे पैदा किया है कि अगर शुरू से ही उसको वो चीज दे दी जाए ना तो मान लेगा, कभी कभी उसका इनकार नहीं करेगा। ला तब्दील लखल्किल्ला, ला तब्दील लखल्किल्ला, और अल्लाह की पैदाइश यानी अल्लाह की पैदाइश में किसी तरह का बदलना जायज नहीं है। ला तब्दील, कोई तब्दीली नहीं होती अल्लाह की पैदाइश में। ذلك الدين القيم, यही सीधा दीन है। ولكن اكثر الناس لا يعلمون, लेकिन इंसानों की अक्सरियत नहीं जानती है। منيبين اليه, उसी की तरफ रुजू करते हुए, या आप अपना चेहरा जो अल्लाह की तरफ कायम कर लें दीन के लिए, उसी की तरफ, منيبين اليه, उसी की तरफ रुजू करते हुए पलटते हुए, वत्तकूहु, और उसी से डरो, वाकीमु सलाह, और नमाज कायम करो, वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकों में से मत हो जाना। ये नमाज और शिर्क को एक साथ जोड़ा है, जो नमाज नहीं पढ़ता वो गोया कि शिर्क मुशरिकों में दाखिल हो जा रहा है, बहुत बड़ी चीज है। और एक हदीस में भी अल्लाह ने फरमाया कुफ्र और शिर्क के दरमियान जो हमारा फासला है वो नमाज, हमारे दरमियान और कुफ्र और शिर्क के दरमियान रुकावट क्या है, नमाज। एक आदमी नमाज पढ़ता है गोया वो शिर्क और कुफ्र में नहीं, नमाज छोड़ा तो गोया बहुत, यानी यहाँ नमाज को शिर्क से जोड़ दिया। मिनल्लज़ीन फर्रक़ू दीनहुम वकानू शियअन, जिन लोगों ने उन लोगों से जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, फर्रक़ू दीनहुम यानी जिन लोगों ने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, वकानू शियअन और वो गिरोह गिरोह हो गए। जो एक दीन था, एक नबी, एक दीन, हाँ एक अल्लाह सब, लेकिन क्या हुआ इस अकीदे में जो है टुकड़े टुकड़े करके अलग अलग दीन, अलग अलग गिरोह में बट गए। कुल हिज्ब बिमा लदैहिम फरीहून, हर गिरोह जो कुछ उसके पास है उसी में खुश है, हर जमात हर गिरोह, मैं हक पर हूं, मैं हक पर हूं, मैं हक पर हूं, हर कोई इसी में खुश है। लेकिन जाहिर है हक तो एक ही होगा, सारे तो हक के हो सकते नहीं। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके हो जाएंगे, 73, और सबके सब जहन्नम में जाएंगे सिवाय एक के। आप सब साहबा ने पूछा कौन है, आपने कहा जिस पर मैं आज, जिस पर मैं हूं और मेरे साहब हैं, जिस तरीके पर मैं और मेरे साहब हैं उसी तरीके पे चलने वाला गिरोह या जमात जन्नत में जाएगा, बाकी सब जानेंगे। तो दावा तो हर आदमी ही करता है, भाई मेरे पास कुरान हदीस है, मेरे पास मैं साहबा के रास्ते, लेकिन सही बात यही है कि देखा जाएगा वाकई अल्लाह के नबी और साहबा का तरीका उसकी जिंदगी में आएगा। وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ, और जब हम इंसान को या लोगों को, जब हम लोगों को तकलीफ, जब लोगों को कोई तकलीफ पहुंचती है, وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ, और जब लोगों को कोई तकलीफ पहुंचती है, دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ, वो अपने रब को उसकी तरफ रुजू करते हुए पुकारते हैं। तकलीफ पहुंची तो बिल्कुल गिड़गिड़ाना, अल्लाह की तरफ रुजू करना, पुकारना। तो وَإِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً, फिर जब हम उसे अपनी रहमत पहुंचा देते हैं, रहमत का मजा चखा देते हैं, इदा फरीकुम मिनहुम बिरब्बिहिम युशरिकून,
तो उनमें से एक गिरोह एक जमात अपने रब के साथ शुरू करने लगती। तकलीफ आई अल्लाह की तरफ गिड़गिड़ाना, लेकिन तकलीफ हट गई, खुशहाली आ गई, रहमत अल्लाह की तरफ से खुशहाली आ गई, फिर भूल गए, शिर्क करना वापस शुरू कर दिया। लियकफुरू बिमा आतैनाहुम, ताकि वो ना शुक्री करें जो हमने उन्हें दिया, जो हमने दिया, अल्लाह करा हमने जो दिया है, यानी अगर मुसीबत टली तो वह हमारे टालने से टली है, हमने जो दिया उसे उसकी ना शुक्री कर रहे हैं। तमत्तउ फसौफ तअलमून, तो ठीक है फायदे उठा लो, मौज मस्ती कर लो, जल्द तुमको मालूम चल जाएगा। अब अंजलना अलैहिम सुल्तान फवक यतकल्लमु बिमा कानू बिही युश्रिकून, या हमने उन पर कोई दलील नाजिल की है, हमने कोई दलील कोई जो है प्रूफ उनके ऊपर कोई नाजिल किया हमने, और वो यतकल्लमु बिमा कानू बिही युश्रिकून, जिन्हें वो उसके साथ शरीक ठहराया करते थे वो बोलकर, यानी क्या वो बोलते हैं, यतकल्लमु जो दलील हमने उनके ऊपर उतारी है तो वो बोलती हैं, क्या वो चीजें बताती हैं कि जो लोग शरीक करते हैं। यहाँ बताने का मकसद ये है, क्या हमने कोई दलील उतारी है इनके शिर्क की, क्या इनके ऊपर कोई दलील है ऐसी जो हमने उतारी है। शरीकों तो वो कलाम करें, बात करें, बताएं जो वो शिर्क करते हैं। मतलब ये है कि शिर्क की कोई दलील नहीं, पहली किताबों में भी इसमें भी, एक इंसान जो शिर्क करता है ना, आप उससे दलील मांगे उसके पास कोई दलील नहीं, सिवाय इसके कि बाप दादा करते आए, लोग करते आए, लोग कर रहे इसलिए हम कर रहे, दलील कुछ उसके पास नहीं। दलील किसको बोलते हैं, दलील बोलते हैं या तो अल्लाह की तरफ से आया हुआ फरमान, और या तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की जबान से निकला हुआ फरमान, बस ये दो चीजें दलील है, तीसरी कोई दलील नहीं होती है, याद रखें दलील सिर्फ दो ही है बस। अल्लाह ने कहा क्या इनके ऊपर कोई दलील नाजिल किया है, और वो यतकल्लम कि वो बोलकर वो चीजें बताती हैं इनको, यानी वो चीजें इनसे बात करती हैं कि भाई जो तुम शिर्क कर रहे हो ठहराते हो ये सही है, कोई दलील है इनके पास। वइदा अज़ाक़ना अन्नास रहमतन फ़रिहू बिहा, और जब हम लोगों को कोई रहमत चखाते हैं, यानी खुशहाली अच्छे हालात जब हम चखाते हैं लोगों को रहमत खुशहाली, फ़रिहू बिहा तो वो उसमें बहुत खुश हो जाते हैं। और अगर हम उन्हें पहुंचाएं कोई मुसीबत कोई बुराई जो उनके हाथों ने आगे भेजा है, तो अचानक ना उम्मीद हो जाता है। इंसानियत का हाल यही है, अल्लाह बताना चाहता है खुशहाली आई तो इंसान अपना बैग भूल जाता है, सब ना शुक्री पे आ जाता है, मुसीबत आई तो पुकारने लगता है, कभी कभी वो मायूस हो जाता है अल्लाह ताला, भाई एक अल्लाह ताला एक अल्लाह अगर बंदे पर रहम किया है, बहुत सारी खुशहाली दिया है, नेमत दिया है, तो जब अचानक वो अल्लाह ताला उनके साथ अगर परेशानी या कोई आजमाइश के तौर पर हालात बदल दे तो जिम्मेदारी क्या मोमिन बंदे की कि मायूस हो जाए अल्लाह से ना उम्मीद हो जाए, नहीं, अपना पहला सोचना चाहिए कि जो अल्लाह ताला हमको इतनी नेमतें दिया है या दिया था आज हालात बदल दिया, उसका मतलब ये है कि आदमी अल्लाह से ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। क्या ये लोग देखते नहीं कि अल्लाह ताला कुशादा कर देता है, फैलाता है रिस्क को जिसके लिए चाहता है, और तंग भी कर देता है उसके लिए। इन नफी दालिक आयातिल लिकौमी युमिनून, बेशक इसमें निशानी है उस कौम के लिए जो ईमान रखती है, यकीन रखने वाली जो कौम है उसके लिए निशानी है। आती दल कुर्बा हक़्क़ वल मिस्कीना, तो दे दो करीबियों को कराबतदारों को रिश्तेदारों को उनका हक, वल मिस्कीना वबन सबील मिस्कीनों को भी उनका हक दो, वबन सबील और मुसाफिरों को भी दो, ذلك خير للذين يريدون وجه الله, ये बेहतर है उन लोगों के लिए, ये खैर है उन लोगों के लिए जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं, मतलब अल्लाह की रिजा, क़यामत के दिन अल्लाह का दीदार जो चाहते हैं उनके लिए बेहतर है क्या कि जिनका हक इनके इनके मालों में है उसको दे दिया जाए, तो रिश्तेदार है मुसाफिर है मिस्कीन है, औलाएक हमुल मुफ्लिहून, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। उमा आतैतुम मिन रिबन लियरबुआ फी अमवालिन नास, और जो कोई सूदी कर्ज तुम उस लेते हो, जो भी कोई सूदी कर्ज तुम लेते हो फी अमवालिन नास लोगों के अमवाल में, फला यरबुआ इन, अभी देखिए लोगों के अमवाल में, अल्लाह कह रहा जो कुछ तुम सूदी कर्ज लेते हो या देते हो लेते देते हो फी अमवालिन नास लोगों के मालों, ताकि वो बढ़ जाए, क्यों सूद आदमी क्यों लेता देता है,
माल बढ़ाने के लिए। अल्लाह फरमाता है जो तुम सूद लेते हो या देते हो, लियरबुआ फी अमवालिन नास, ताकि वो लोगों के माल में बढ़े, फला यरबु इंदल्लाह, लेकिन वो अल्लाह के नजदीक नहीं बढ़ता, अल्लाह के नजदीक नहीं बढ़ता। हो सकता है दुनियावी एतबार से माल बढ़ जाए लोगों को, लेकिन अल्लाह के नजदीक नहीं बढ़ता। मा आतैतुम मिन ज़कातिन तुरीदूना वजह अल्लाह, और तुम जो ज़कात देते हो और अल्लाह का चेहरा चाहते हो, अल्लाह की रजा, अल्लाह का दीदार चाहते हो, औलाइका हुमुल मुज़िफून, तो यही क्या है, कई गुना बढ़ने वाला है। सूद के बारे में क्या कहा, नहीं बढ़ता, अल्लाह के यहाँ नहीं बढ़ता। और सूरह बकरा में पढ़ के हम आए हैं, अल्लाह सूद को घटाता है, सदके को बढ़ाता है। अल्लाह कह रहा है कि सूद जो लेते देते हो ताकि माल बढ़े, अल्लाह के यहाँ नहीं बढ़ता, लेकिन ज़कात कई कई गुना बढ़ता है। तो इंसान ज़कात देता है, माल को खराब देता है। अल्लाह الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم, देखिए अल्लाह की तौहीद, कुदरत देखिए अल्लाह की तौहीद, अल्लाह الذي خلقكم, जिसने तुमको पैदा किया, ثم رزقكم, फिर तुमको रोजी दिया, ثم يميتكم, फिर तुमको मौत देगा, ثم يحييكم, फिर तुमको जिंदा करेगा। चार काम, पैदा किया, वजूद बख्शा, रज़क़कुम वजूद बाकी रखने के लिए रिस्क दिया, फिर वजूद खत्म कर देगा, मौत देगा, फिर वापस जिंदा करेगा। चार काम, हल मिन शुरकाइकुम मन यफ़अलु मिन ज़ालिकुम मिन शय, क्या तुम्हारे शरीकों में से कोई है जो ये काम कर सकता, इसमें से कुछ भी कर सकता, तुम्हारे बड़े बड़े बुजुर्ग जिनको तुम बोलते हो मानते हो, लात है, उज्जा है, मनात है, हुबल है, बड़े बड़े जो मुशरिकी ने मक्का रखे थे, हालांकि वो नेक लोग थे, उन्हीं की तस्वीरें बना के पूछते थे, वो सब कुछ समझते थे, कोई है इनमें से ये चार काम कर सके, पैदा कर सके, रोजी दे सके, मौत दे सके और जिंदा कर। सुबहानहु व तआला अम्मा युशरिकून, वो पाक है और बहुत बुलंद है इनके शिर्क से। ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी, फसाद फैल गया है खुश्की में और समंदर में। जमीन पे दो हिस्से हैं, खुश्की और समंदर, दोनों जगहों पे अल्लाह कह रहा है फसाद फैला हुआ है। इमा कसबत अयदिन्नास, लोगों के हाथों की करतूत, उनकी कमाई की वजह से, यानी जमीन पे जो फसाद है सब लोगों के करतूत। लियुज़ीक़हुम बादल्लज़ी अमिलू, ताकि उन्हें बाज अमलों का मज़ा चखाए, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो लौट आए। अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला कभी कभी आजमाइश और मुसीबत इसलिए भी डालता है कि एक इंसान अपने गुनाहों से पलट आए, ये भी एक सबब होता है अल्लाह की तरफ से आजमाइश का। आजमाइश कई वजह से आती है, एक वजह यह भी होती है कि अल्लाह कुछ लोगों को उनके बाद अमल का मजा चखाता है ताकि वो पलट आए, मतलब लौट आए, यू टर्न लें और अपने गुनाहों से तौबा करके अल्लाह की तरफ आ जाए। तो कभी कभी अल्लाह ताला का अच्छा फैसला होता है, अल्लाह ताला बंदे को तौफीक देना चाहता है तौबा की, लेकिन बहुत से लोग जागते नहीं है हाथ साथ देखने के बाद भी। कुल सीरू फिल अर्दी फंजुरु कैफा काना आकिबतुल लदीना मिन क़ब्ल, ऐ नबी आप कह दो चलो जमीन में, जमीन में चलो फंजुरु, फिर देखो जमीन में खूब चलो, फिर देखो कैसा अंजाम हुआ उन लोगों का जो पहले थे। काना अक्सरहुम मुशरिकीन, उनकी अक्सरियत भी क्या थी, मुशरिक, शिर्क करने वाले थे। फाकिम वजहकल दीन दीनिल क़य्यिम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला मरद्दा लहु मिन अल्लाह, ऐ नबी आप अपना चेहरा उस दीन के लिए सीधा रखें। कौन सा दीन, अल कय्यिम, जो सीधा दीन है, सीधे दीन के लिए आप अपना चेहरा कायम रखें, मिन उस दिन के आने से पहले जिस दिन कोई भी ला मरद्द लहु मिन अल्लाह, वो लौटाया जाने वाला नहीं है अल्लाह की जानिब, ऐसा दिन आने वाला है जो किसी भी सूरत चलने वाला नहीं है, चलने वाला नहीं है। यौम यस्तद्दऊन, उस दिन सब जुदा जुदा हो जाए। यहाँ नबी से कहा जा रहा है एक जो सीधा दीन है सिराते मुस्तकीम, जो सीधा दीन इस्लाम है, इस पर आप जमे रहें उस दिन के आने से पहले जो दिन चलने वाला नहीं। मन कफरा फअलैहि कुफ्रुहु, जिसने कुफ्र किया, इनकार किया, तो उसका कुफ्र उसी के ऊपर होगा। वमन अमिला सालिहन फलिअन्फुसिहिम यमहदून, और जिसने नेक अमल किया, सालेह अमल किया, तो उसी के लिए सामान तैयार कर रहे हैं, नेक अमल किया तो उसी के लिए होगा। यमहदून, जो अपने ही लिए सामान तैयार करता है, नेक अमल करेगा तो अपने लिए सामान तैयार करेगा। लियजज़ी अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति मिन फ़ज़लिही, ताकि अल्लाह बदला दे दे ईमान वालों को, जो लोग ईमान लाए और जो अमले साले किए अपने फजल से।
ताकि अल्लाह क्यामत के दिन, क्यामत क्यों आएगी भाई, जाहिर एक दिन नेकियां बंदे ने किया है, नेक अमल किया है, ईमान लाया, बदला तो मिलना चाहिए, और जो गुनाह किया नहीं माना है, सरकशी किया है, जुल्म किया है, तो बदला मिलना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला ईमान वालों को और अमल सालेह करने वालों को अपने फजल से बदला दे। इन्नहु ला युहिब्बुल काफिरीन, अल्लाह काफिरों को पसंद नहीं करता है, मोहब्बत नहीं करता है। मिन आयाती अन युरसिलर रियाह मुबशिरातिन, और उसकी निशानियों में से है, अल्लाह की निशानियों में से है कि अन युरसिलर रियाह, कि वो भेजता है हवाओं को, मुबशिरातिन, खुशखबरी देकर के, हवाओं को बशारत देने वाला बना के अल्लाह भेजता है। वलियुज़ीक़कुम मिन रहमती, ताकि तुमको चखाए अपनी रहमत, रहमत मुराद बारिश, बारिश आने से पहले अल्लाह हवाओं को, वलितजरियल फुल्का बिअम्रिही, और ताकि कश्तियां उसके हुक्म से चलें, बारिश होती है समंदर में और इस तरह से नालों में, नदियों में, ताकि कश्तियां उसके हुक्म से चलें, वली तब तक मिन फजलिही, और ताकि तुम तलाश करो उसके फजल से, लअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम शुक्र अदा करो, वलकद अरसलना मिन क़ब्लिका रुसुलन, और यकीनन हमने भेजा आपसे पहले बहुत से रसूलों को, इला क़ौमिहिम, उनकी कौम की तरफ, फजाअहुम बिल बय्यिनात, जब वो आ गए वहां से निशानियां लेके उनके पास, फंतकमना मिन अल्लज़ीना अजरमो, तो हमने इंतकाम लिया, बदला लिया उन लोगों से जिन्होंने जुर्म किया था, वकान हक्कन अलैना नसरुल मोमिनीन, और हमारे ऊपर ये हक है, लाजिम है कि मोमिनों की मदद करना, ईमान वालों की मदद करना। देखिए अल्लाह क्या कह रहा है, मेरे ऊपर लाजिम है, इतनी बड़ी मतलब जो है तसल्ली, और एक इंसान का तवक्कुल मोमिन का, अल्लाह कह रहा है वकान हक्कन अलैना, हमारे ऊपर ये हक है, लाजिम है, नसरुल मोमिनीन, मोमिनों की मदद। लेकिन वाकई ईमान वाला होता, सिर्फ कलमा पढ़ लिया थोड़ी मुसलमान है, मोमिन होना चाहिए। अल्लाहु अल्लज़ी युरसिलुर रियाह फतुसीरु सहाबन, अल्लाह ही है जो भेजता है हवाओं को, फतुसीरु सहाबन, वो क्या करती हैं हवाएं, बादल को फैला देती हैं, बादल को उभारती हैं, तुसीरु सहाबन, बादल को उठा के लेके जाती है, यबसुतुहु फिस्समा, फिर उसे फैला देती हैं कहां पर, आसमान में, कैफ यशा, जैसा चाहे, बादल को उठाना फिर उसको पूरे जो है आसमान में, या इस तरह से फैला देना जैसा वो चाहता है, अल्लाह जैसा चाहता है उस तरह बादल को फैला देता है। वयजअलुहु किसफन फतरल वदका यखरुजु मिन खिलालिहि, फिर वो कर देता है यानी टुकड़े टुकड़े, जिसे चाहता है वो टुकड़े टुकड़े कर देता है, यानी बादल आसमान में गए उठा के जो हवाएं लेके जाती हैं, और जहां जहां अल्लाह जाता है बादल को अलग अलग टुकड़े कर देता है, तो कुछ बादल उधर जा रहे हैं, बादल उधर जा रहे हैं, हाँ वहां बारिश हो रही है, यहाँ नहीं हो रही है, जो वहां जा, तो बादलों को टुकड़े टुकड़े कर पतरल वदरुज मिन खिलालिही, फिर तू देखता है कि बारिश नाजिल उतरती है, निकलती है उसके बीच, बादलों के बीच से बारिश आती है, फैदाबी मैशा मिन इबादिही, तो वो पहुंचा देता है उस बारिश को अपने बंदों में से जिसपे चाहता है, इदा हुम यस्तबशिरून, वो बहुत खुश हो जाते हैं, व इन कानू मिन क़ब्ल अन युनज़्ज़ल अलैहिम मिन क़ब्लिही, हालांकि बेशक वो इससे पहले कि उन पर बरसाई जाए क्या थे, लमुबलिसीन, यकीनन ना उम्मीद थे, बारिश बरसाने से पहले ना उम्मीद थे, लेकिन कैसा, अभी देखिए कैसा नक्शा अल्लाह खींचता है, ये असल में इंसान जिस माहौल से गुजरता है, अभी किसान को देखिए, अब यही बात, यही आयत है, अगर किसान के सामने पड़ी जाए का, जो लोग खेतियां वगैरह और फसल वगैरह के लिए बारिश का इंतजार करते हैं, नाउम्मीदी हो जाती है, मायूस हो जाते हैं, और अचानक बारिश आती है, जो अल्लाह ने पिछली आयत में कहा ये सब शिरून, खुशियां मनाते हैं, खुश हो जाते हैं, हालांकि इससे पहले क्या थे, मायूस, अल्लाह कह रहा नाउम्मीद थे इससे पहले। फंदुर इला आसारी रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत के निशानात की तरफ देख, देखो अल्लाह की रहमत की जो निशानियां, कैफ युहिल अर्द बाद मौतिहा, कैसे वो जिंदा कर देता है जमीन को मुर्दा होने के बाद, इन ज़ालिका लमुहयिल मौता, बेशक यही, यानी बेशक यही यकीनन मुर्दों को जिंदा करने वाला, बेशक वही अल्लाह यकीनन मुर्दों को जिंदा करने वाला है, वो अला कुल शैइन क़दीर, अल्लाह ताला हर चीज़ से क़ादिर, वलइन अरसलना रीहन फरअऊहु मुसफरन लज़ल्लू मिन बादिही यकफ़ुरून, और यकीनन अगर हम कोई हवा भेजें, वलइन अरसलना रीहन, और अगर हम भेज दें कोई हवा, फराउहु मुसफरन,
फिर वो खेती को जर्द पड़ी हुई देखें, मुस्फरन खेती को जर्द कर दे, वज़ल्लू मिन बादिही यकफुरून, यकीनन उसके बाद नाशुक्री करने लगते। कभी कभी अल्लाह ऐसा भी करता है आजमाइश के लिए, देखिए कितनी खेतियां कितनी फसलें बर्बाद हो जाती है। अल्लाह फरमाता है हम हवाएं भेज देते हैं, अब हवा कभी बहुत ठंड होती है, बहुत सर्द हवा, कभी पाला होता है उसमें, और उन हवाओं के बाद खेतियां पीली हो जाती है, मतलब जो है जर्द हो जाती है, जैसे येलो कलर की हो जाती है पूरा, मतलब जो है उस पर जर्द रंग चढ़ जाता है। अल्लाह कह रहा है उसके बाद वो नाशुक्री करने लगता है। मालूम होता है कि अल्लाह ताला कभी खुशहाली दे करके फसलें अच्छी करके भी आजमाता है, कभी कभी फसलें बर्बाद करके भी अल्लाह, ये बहुत अल्लाह कह रहा है, फिर वो नाशुक्री करने लगते हैं। पहले भी आयत आ चुकी है, तो ऐ नबी बेशक आप नहीं सुना सकते हैं मुर्दे को, मुर्दे को आप सुना नहीं सकते, वला तुस्मिउ सुम्मा, और ना बहरे को आप सुना सकते हैं अद्दुआ पुकार, इदा वल्लौ मुद्बिरीन, जब वो पीठ फेर के लौट जाए। तो पहले भी आया कि जो कुफार हैं, ये कुफार असल में मुर्दे की तरह, जैसे मुर्दे को आप नहीं सुना सकते, ऐसे ये भी सुनने के बाद नहीं मानेंगे, तो या कि सुनते ही नहीं है, नहीं सुनते हैं। बहरा है, बहरे को भी आप नहीं सुना सकते जब वो पीठ फेर के चला जाए, बोला कि ये बहरे हैं और मुर्दे हैं। आगे भी आ रहा है, उमा अंत बिहादिल उमी अन दलालतिन, और ना आप, और कभी आप अंधों को उनकी गुमराही से रास्ते पे नहीं ला सकते हैं, गुमराही से रास्ते पर अंधे को नहीं ला सकते हैं। अंधा आदमी है, अब जाहिर है कि अंधा है तो देखता ही नहीं है, अब देखता ही नहीं है आंख से, एक आदमी आंख से देख नहीं देखता है, तो कम से कम कोई आदमी उसको पकड़ करके या बोल के बता सकता है, लेकिन अगर दिल का अंधा हो जाए तो कौन उसको लेके आएगा, रास्ता नहीं मिलेगा। ये लोग जो कुफार हैं, ये दिल के अंधे, दिल के अंधे, दिल के बहरे। इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना, नहीं आप सुना सकते हैं मगर जो किसको, जो ईमान रखता है हमारी आयत, वाकई जो यकीन करता है हमारी आयतों में, आप उसी को सुना सकते हैं, मतलब आपकी बात यकीनन वही सुनेगा जो हमारी आयतों पर यकीन रखता है। और हम मुस्लिमों, वो फरमा बरदार भी हैं। अल्लाहु अल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफ़िन थुम्मा जअला मिन बादि ज़ौफ़िन क़ुव्वतन थुम्मा जअला मिन बादि क़ुव्वतिन ज़ौफ़न व शैबा, अल्लाह ही है जिसने तुम्हें कमजोरी से पैदा किया, एकदम कमजोर बच्चा पैदा होता है, देखिए एकदम कमजोर, अल्लाह ही है जिसने तुमको कमजोरी से पैदा किया, तुम्हें जाला मिन बादे ज़ौफिन क़ुव्वा, तो तुम्हारी कमजोरी के बाद कुव्वत बना दिया, एकदम ताकतवर तुमको बना दिया, धीरे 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 हट्ठा कट्ठा जवान बन गए, तुम्हें जाला मिन बादे क़ुव्वतिन ज़ौफन, फिर बना दिया कुव्वत के बाद, ताकत के बाद बना दिया तुमको ज़ौफन, वापस कमजोरी, शैबन और बुढ़ापा। लेकिन बच्चा पैदा होता है धीरे धीरे धीरे, बड़ा होते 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 एक दिन ऐसा आता है बड़ा हो गया, शादी ब्याह हो गया उसका, धीरे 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 फिर आईने में देखता है मेरे बाल पकने लगे, धीरे धीरे वो कब उसके बाल पकने लगते हैं समझ में नहीं आते, धीरे धीरे अल्लाह कह रहा है ऐसा होता है, कमजोरी से पैदा किया, कुव्वत दिया, कुव्वत के बाद वापस कमजोर किया, बुढ़ापा। या खुलक मा यशा, वो जो चाहता पैदा करता है, अव्वल अलीमुल कदीर, और वो इल्म वाला और कुदरत वाला है। यौम तक़ूमु अस्साअतु युक़्तिमुल मुजरिमून, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, मुजरिमों को अलग अलग यानी मुजरिमों में तकसीम कर दी जाएगी, मुजरिम यौम, यहाँ तकसीम नहीं बल्कि यहाँ युक़्तिमुल मुजरिम, मुजरिम कसमें खाएंगे, यौम तक़ूमु अस्साअतु, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, युक़्तिमुल मुजरिमून, मुजरिम क्या कहेंगे, कसमें खाएंगे, माँ लगी सू गए रस्ता, इस बात की कसम खाएंगे हम तो एक घड़ी ठहरे थे जिंदगी में, दुनिया में थोड़ी देर ठहरे थे बस, यानी आपस में कसमें खा के बोलेंगे हम तो बहुत कम दिन थे, बहुत थोड़ा, माँ लगी सू गई रस्ता आतीन, एक घड़ी के सिवा हम जिंदगी में दुनिया में नहीं थे, सदारी का कानू यू फकोन, इसी तरह वो बहकाए जाते हैं, इसी तरह वो बहकाए जाते थे दुनिया में भी, मतलब वहां अल्लाह का अजाब देख करके आदमी अपने दुनिया की पूरी 60-70-100 साल जितना भी गुजारा उस सब भूल जाए, बोलेगा हम कसमें खा के बोलेगा थोड़ी देर है बस। وقال الذين اوتوا العلم, और वो लोग कहेंगे जिनको इल्म दिया गया, बल ईमान, और ईमान जिनके पास, لقد لبستم في كتاب الله الى يوم البعث, यकीनन तुम ठहरे थे अल्लाह की किताब में, الى يوم البعث, दोबारा उठाए जाने तक,
अल्लाह की किताब में दोबारा उठाए जाने तक तुम ठहरे थे, यानी जितना तुम्हारे लिए अल्लाह ने मुकद्दर किया था अपनी किताब में और दोबारा उठाए जाने तक जितना तुम्हारे तकदीर में था उतना तुम दुनिया में थे। आज ये खड़ा होने का दिन है, दोबारा जो है उठने का, उठाए जाने का दिन है। वलाकिन्नकुम कुंतुम तअलमून, लेकिन तुम नहीं जानते थे। फयौमइदिन ला यनफउ अल्लज़ीन ज़लमू मअज़रतुहुम, तो उस दिन कोई नफा नहीं देगा, फायदा नहीं देगा उन लोगों को जिन्होंने ज़ुल्म किया है। मअज़रतुहुम, उनका उज्र करना, बहाना करना, उज्र मतलब एक्सक्यूज पेश करना, कोई फायदा उनको नहीं देगा। वला हुम युस्तअज़बून, और ना ही उन्हें माफी मांगने का मौका दिया जाएगा। अब वहां कौन माफी, भाई वहां माफी मांगने का मौका ना, तो माफी मांगने का मौका और ना कोई वहां बहाना या उज्र उनका नफा देगा, फायदा देगा। वलकद ज़रबना लिन्नास फी हाज़ल कुरआन मिन कुल्लि मसल, और यकीनन हमने बयान किया है लोगों के लिए इस कुरान में हर तरह की मिसालें, हर तरह की मिसाल। मिसाल क्यों दी जाती है? बात को वजाहत करने के लिए, बात को साबित करने के लिए। अल्लाह अगर हर तरह की मिसालें हमने बयान की, وَلَئِن جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَّيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ، اگر وَلَئِن جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ، اور اگر ان کے پاس آ جائے کوئی نشانی، یعنی یہ لوگ نشانی مانگ رہے ہیں، اگر نشانی آ جائے، لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، تو ضرور کہیں گے کافر، إِنْ أَنتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ، کہ نہیں ہو تم مگر جھوٹے، یعنی نشانی آ جانے کے بعد بھی یہ جھٹلائیں گے ہی، جو ہے مبطلون باطل بطلا، तो ये लोग झुटलाएंगे निशानी आ जाने के बाद। तो क्यों ऐसा होता है? असल में एक इंसान जब किसी चीज को ना मानने का फैसला कर लेना जिद में, फिर आप निशानी नहीं कुछ भी बताए नहीं मानेगा वो। यही हाल मुशरिकी ने मक्का का था, उनका तकबूर, उनका घमंड, चौधराहट, उनकी बड़कपन, नहीं माने। अब नहीं माने, एक बार इनकार कर दो, नहीं माने। कदालिक तबअल्लाहु अला कुलूबिल्लज़ीन ला यअलमून, इसी तरह अल्लाह ताला मुहर लगा देता है उनके दिलों पे जो जानते नहीं, जो नहीं जानते उनके दिलों पे अल्लाह मुहर लगा देता है। नहीं जानते मतलब एक आदमी जानबूझ करके नहीं समझना चाहता है, बोला कि नहीं जानता, ऐसे जानबूझ के नहीं जानने वाले, इल्म नहीं रखने वालों के लिए आप क्या कर देते हैं? मुहर लगा देते हैं। फसबिर इन वादल्लाहि हक्कुन, ऐ नबी आप सब्र करें। देखिए इस जो है एंडिंग किससे हो रही है, फसबिर आप सब्र करें, इन वादल्लाहि हक्कुन, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, हक है अल्लाह का वादा आपकी मदद करने का, मोमिनों को मदद करने का, दीन को गालिब करने का, ये वादा जो है सच्चा। आप सब्र करें, सब्र करें, ये मक्की सूरह है। अब मक्की की जिंदगी में कहा जा रहा सब्र करो, अल्लाह का वादा सच्चा है, आएगी अल्लाह की मदद, बिल्कुल आएगी। वला यस्तखिफन्नकल लदीना ला युकिनून, और तुझे हल्का ना कर दें, ऐ नबी हरगिज तुझे हल्का ना कर दें वो लोग जो यकीन नहीं रखते। तो यकीन नहीं रखते, आपको कहीं हल्का ना कर दें, मतलब यह है कि आप एकदम मजबूती से जमे रहें, खूब मजबूत अपने मौकिफ पर, अपने दीन पर और अपने रास्ते पर एकदम बिल्कुल ठोस जमे रहें। कोई इनमें से ऐसा ना हो जो आपको आपके इरादे से फेर दे या आपके इरादे को कमजोर कर दे। तो कोई आपको हल्का ना कर सके, मतलब आपके इरादे में कोई आपको जो है कमजोर ना कर सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम, तिलक आयातुल किताबिल हकीम। अब हम जो शुरू कर रहे हैं ये सूरे लुकमान है, और लुकमान चूंकि एक अल्लाह के एक बंदे, नेक बंदे, साले बंदे थे जिनका अल्लाह ताला ने इस सूरे में जिक्र किया है, उन्होंने अपने बेटे को कुछ नसीहतें की थी, तो अल्लाह ताला को नसीहत इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने कुरान में नाजिल किया और लोगों के लिए एक मिसाल के तौर पे कुरान में उतारा। और ये जो है नबी नहीं थे, यही बात सही बात उलमा ने लिखी है कि ये कोई नबी नहीं थे, लेकिन अल्लाह के कोई नेक बंदे रहे होंगे और अल्लाह ने जितना जिक्र किया उतना हम तो मानना चाहिए कि ये कोई नेक बंदे थे जिनकी नेकी और जो है इनका तकवा, परहेजगारी, अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे थे, और इन्होंने अपने बच्चे को कुछ नसीहतें की। अलिफ लाम मीम, तिल्क आयातुल किताबिल हकीम, ये कमाल हिकमत वाली किताब की आयात, हिकमत वाली किताब, कमाल हिकमत वाली किताब की आयतें। हुदन व रहमतन लिल मुहसिनीन, नेकी करने वालों के लिए हिदायत और रहमत।
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزکاة, جو قائم کرتے ہیں نماز اور دیتے ہیں زکات, وہ ہم بالآخرت یوقنون, اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون, یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. ومن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم, اور لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو خریدتے ہیں لہو الحدیث, جو لوگ خریدتے ہیں غافل کرنے والی بات, حدیث کا مطلب بات, لہو کا مطلب غافل کرنا. لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث یعنی غافل کر دینے والی باتوں کو خریدتے ہیں تاکہ لوگوں کو, تاکہ اللہ کے راستے سے بغیر علم کے گمراہ کریں, بغیر علم کے اللہ کے راستے سے گمراہ کریں. کیا چیز ہے جو لوگ خریدتے ہیں؟ اصل میں اس میں علماء نے کہا وہ ساری چیزیں آتی ہیں جو لوگوں کو گمراہی کا ذریعہ بنے. حالانکہ بعض لوگوں نے یہاں لہو الحدیث یعنی غافل کرنے والی بات عام طور پہ یہ گانے بجانے کو لیا ہے, جیسے جو گانا وغیرہ ہوتا ہے جو میوزک آدمی سنتا ہے ہمیشہ گانے اور یا بجانا اس طرح سے, تو یہ بھی لہو الحدیث. اور دوسرے علماء نے اس کو پورا عام رکھا ہے کہ جو بھی چیزیں, گانا بجانا بھی اس میں ہے, اور اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں جو انسان کو اس کے مقصد سے غافل کر دیں, اور ایسی چیزوں کو انسان خریدتا ہے یا لیتا ہے اپناتا ہے, وہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں. ایک انسان کو ایسی چیزیں نہیں لینا چاہیے, نہیں خریدنا چاہیے, یا ایسی جگہوں پہ نہیں جو اس کو اس کے مقصد سے غافل کر دیں. اللہ فرماتا ہے لوگوں میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں یعنی غافل کرنے والی چیزوں کو, باتوں کو, تاکہ وہ اللہ کے راستے سے گمراہ کریں بغیر علم کے. ویتخذها هزوا, اور وہ بناتے ہیں مذاق اللہ کی آیتوں کا, دین کا. اولئک لهم عذاب مهین, اور یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. وإذا تتلى عليهم آياتنا ولا مستكبرا, اور جب تلاوت کی جاتی ہے ان کے اوپر ہماری آیتیں, ولا مستكبرا, وہ تکبر کرتے ہوئے منہ پھیر لیتا ہے. کأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا, ایسا لگتا ہے گویا اس نے سنا ہی نہیں, گویا اس کے کان میں ایک بوجھ ہے, ڈاٹ ہے جو اس کے کان کو بند کر دیا گیا, ایسا لگتا ہے. فبشرہ بعذاب علیم, تو اے نبی آپ بشارت دے دو, خوشخبری سنا دو اس کے لیے, اس کی اچھی چیز کی نہیں بلکہ عذاب علیم کی, دردناک عذاب کی خوشخبری اس کو سنا دیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم, بے شک جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیے ان کے لیے نعمتوں والی جنت ہوگی. خالدین فیہا وعد اللہ حقا, اس میں ہمیشہ رہیں گے, اللہ کا سچا وعدہ ہے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ بہت ہی غلبے والا حکمت والا ہے. خلق السماوات بغیر عمد ترونها, اس نے پیدا کیا آسمانوں کو پیدا کیا بغیر ستون کے, تم اسے دیکھ رہے ہو, تم دیکھ رہے ہو آسمان بغیر ستون کے پیدا ہوا. والقى فی الارض رواسی ان تمید بکم, اور اس نے زمین میں پہاڑوں کو گاڑ دیا, ڈال دیا. انتمید بکم, تاکہ وہ تمہیں لے کے ہلے نہیں. وبث فیہا من کل دابۃ, اور پھیلا دیا اس میں ہر طرح کے جانور, جاندار, ہر طرح کے جاندار اس میں اللہ نے پھیلا دیے. وانزلنا من السماء ماء فانبتنا, اور ہم نے نازل کیا آسمان سے پانی اور اگایا اس میں ہم نے اگایا من کل زوج کریم, ہر عمدہ قسم سے ہم نے اس میں نباتات اگائے. ھذا خلق اللہ, یہ اللہ کی مخلوق, جو اللہ نے بتایا ہم نے یہ پیدا کیا آسمان پر, زمین, پہاڑ, نباتات اگائے, بارش نازل کیا, یہ اللہ کی مخلوق ہے. ھذا خلق اللہ, یہ اللہ کی پیدائش ہے, اللہ نے پیدا کیا. فأرونی ماذا خلق الذین من دونه, تو ذرا مجھے دکھاؤ کیا پیدا کیا ہے وہ لوگوں نے جو اللہ کے سوا ہیں, اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے, انہوں نے کیا پیدا کیا ذرا مجھ کو دکھاؤ. کیا سوال ہے, آپ دیکھیے انہوں نے کیا, یعنی اس سے معلوم ہوتا ہے اللہ نے بار بار قرآن میں جو پیدائش کا ذکر کیا نا, کہ مخلوق جو ہے نا وہ خود پیدا ہوئی ہے, وہ کیسے عبادت کے لائق ہے, انہوں نے کیا کیا ذرا بتاؤ, کیا پیدا کیا. بل الظالمون فی ضلال مبین, بلکہ جو ظالم ہے وہ کھلی گمراہی میں ہیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ, اب یہاں سے لقمان علیہ السلام کا کیا ہو رہا ہے, لقمان علیہ السلام کا جو ذکر ہے, حضرت لقمان کا, جو بھی نیک آدمی تھے,
नबी में नहीं थे लेकिन हज़रत लुक़मान थे, अल्लाह की अल्लाह ने कुरान में इनकी नेकियों का बयान किया है। वलक़द आतैना लुक़मान अल-हिकमत, और यकीनन हमने लुक़मान को दिया था हिकमत, दानाई, सूझबूझ। अनिशकुर लिल्लाह, कि तुम शुक्र करो अल्लाह, यानी एक इंसान की हिकमत का तकाजा ये है, सूझबूझ अकलमंदी का तकाजा है कि वो शुक्र करे अल्लाह। और जो आदमी वाकई अल्लाह का शुक्र नहीं करता है ना, वो आदमी जाहिल है। हिकमत दानाई नहीं है। और जो शुक्र करेगा, इन्नमा यश्कुरु लिनफ्सिही, तो वो शुक्र अपने लिए करेगा। और मन कफरा फइन्नल्लाहा गनीयुन हमीद, और जो कुफ्र करेगा तो बेशक अल्लाह ताला बेनियाज और काबिल तारीफ। बेनियाज का मतलब अल्लाह को किसी की जरूरत नहीं, अल्लाह को किसी के सहारे की जरूरत नहीं, इसको बेनियाज कहते हैं, जिसको किसी की जरूरत ना हो। अल्लाह बेनियाज है, हमीद काबिल तारीफ। कोई शुक्र नहीं करता है तो उससे अल्लाह का कुछ बिगड़ने वाला नहीं, कि बादशाहत में कमी आने वाली नहीं है। और शुक्र करेगा तो अपने लिए करेगा। और जब कहा लुक्मान अलैहिस्सलाम ने, हज़रत लुक्मान ने जब कहा इससे लिइब्नही, अपने बेटे से, वह हुआ यईज़ुहु, और वो उसे नसीहत कर रहे थे। हज़रत लुक्मान अपने बेटे को नसीहत कर रहे थे और कहा, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे बच्चे अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना। देखिए पहली वसीयत और पहली नसीहत, इन्ना शिर्क लज़ुल्म नादीन, क्यों? क्योंकि बेशक शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म, सबसे बड़ा जुल्म शिर्क। उन्होंने अपने बच्चे को पहली नसीहत क्या की, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना। वो वसीयत इंसान अभी वाली रही, हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन व फिसालहु फी आमैन, और हमने वसीयत किया इंसान को, यहाँ बीच में अल्लाह का कलाम है, वसीयत अल इंसान, और हमने वसीयत किया है इंसान को कि वालिदैह, उसके माँ बाप के सिलसिले में, वालिदैन के सिलसिले में, हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन, उसकी माँ ने उसे तकलीफ पर, कमजोरी पर कमजोरी पर उठाती रही, यानी उसकी माँ ने उसको उठाया कमजोरी पर कमजोरी की हालत में, हमल की हालत में। वो फिसालहु फी आमैनी, और उसका दूध छुड़ाना दो साल में, उसका दूध छुड़ाना दो साल। क्या हमने वसीयत किया इंसान को माँ बाप के सिलसिले में, अनिश्कुर ली, कि पहले मेरा शुक्र अदा करो, वली वालिदै का, और अपने माँ बाप का शुक्र अदा करो, इलैयल मसीर, मेरी ही तरफ पलट के आना है। अल्लाह फरमाता हमने इंसान को वसीयत किया पहले मेरा शुक्र, क्योंकि असल खालिक कौन है, अल्लाह, लेकिन पैदा होने के बाद इनके हवाले कर दिया संभालने के लिए माँ बाप। तो अब खालिक अल्लाह, तो पहला शुक्र अल्लाह, उसके बाद जो जरिया बने दुनिया में आने का, उनका शुक्र पहले, दुनिया में पहला शुक्र अल्लाह के शुक्र के बाद। वइन जाहदाक अला अन तुशरिक बिमा लैस लका बिही इल्म, और अगर वो कोशिश करे तुम्हारे साथ कि तुम शिर्क करो मेरे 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 साथ जिसका तुम्हें इल्म नहीं है, यानी अगर तुम्हारे माँ बाप बहुत कोशिश करें तुम्हारे लिए कि तुम मेरे साथ किसी को शरीक करो जिसका तुम्हें इल्म नहीं है, फला तुतीहुमा, तुम उनकी बात नहीं माननी, उनकी ये बात नहीं माननी, उनकी इताअत नहीं करना। किस मामले में? सिर्फ इस मामले में, शिर्क करने के मामले में, क्योंकि जहां अल्लाह की नाफरमानी हो वहां किसी मखलूक की बात नहीं मानी जाती। वो साहिब हुमा फिर दुनिया मारूफा, अल्लाह फरमाता है हाँ, लेकिन दुनिया के मामले में उनके साथ अच्छे से रहो, उनके साथ अच्छे से रहो दुनिया के मामले में, सिर्फ ये बात नहीं मानना है, लेकिन दुनिया के मामले में रहन सहन, लेन देन, देखना भालना, वो सब अच्छे से रहो। वत्तबी सबील मन अनाब इलैया, और इत्तिबा करो उस के रास्ते की, उस आदमी के रास्ते की जो हमारी तरफ पलट चुका है, हमारी तरफ मुड़ चुका है, या हमारी तरफ रुजू कर चुका है, जो हमारी तरफ पलट के आने वाला है या पलट चुका है, रुजू करने वाला है, तौबा करने वाला है, उसके रास्ते की इत्तिबा करो। तुम इलैया मरजिउकुम, फिर तुमको पलट के आना है हमारी तरफ, फिर हम तुमको खबर देंगे जो तुम कर रहे थे। या बुनैया इन्नहा इन तकुम इस्फाल हब्बत, फिर वापस हज़रत लुक़मान की नसीहत बेटे को, या बुनैया, है मेरे बच्चे, इन्नहा इन तकुम इस्फाल हब्बत मिन खरदलिन, अगर दाने के बराबर, राई के दाने के बराबर भी कोई चीज होगी, फतकुन फी सखरतिन, और वो चट्टानों के बीच में होगी, और फिस समावात या फिल अर्द, या किसी आसमान के किसी किनारे या जमीन में कहीं,
आसमान में कहीं, जमीन में कहीं, चट्टान में कहीं, राई के दाने के बराबर कोई चीज होगी, जाती भी अल्लाह उसे लेके आएगा। बेटे को समझा रहे हैं, तो कोई भी काम करे, चट्टानों के बीच में घुस के करे, किसी चट्टान और किसी पहाड़ों के बीच में रह के कोई गुनाह का काम करे, आसमान के किसी भी किनारे में करे, कहीं भी जमीन के किसी भी किनारे, जाती भी अल्लाह उसे लेके आए। इन अल्लाह लतीफ़ुन खबीर, बेशक अल्लाह बहुत बारीक दीन और खबर रखने वाला है। या बुनैया अक़िमिस सलात वअमुर बिल मारूफ़ वनहा अनिल मुनकर, ऐ मेरे बच्चे नमाज कायम करना और भलाइयों का हुक्म देना, बुराइयों से रोकना, दोनों चीजों का भी, बुराइयों से रोकना, भलाइयों का हुक्म देना, वस्बिर अला मा असाबका, और जो तकलीफ में पहुंचेगी उससे सब्र करना। जब तुम दावत का काम करोगे, भलाई का हुक्म दोगे, बुराई से रोकोगे तो तुमको तकलीफें आएंगी, उस पर सब्र करना। इन नजारी का मिन आजमिल उमूर, बेशक ये बहुत ही हिम्मत वाले कामों में से है, सब्र करना, दावत का काम करना, अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना और फिर सब्र करना, बहुत हिम्मत वाले का काम। वला तुसय्यिर खद्दका लिन्नास, ऐ मेरे बच्चे लोगों के लिए अपने गाल को मत खुला, ना गाल मत खुला, कोई तुझसे मिलने आया बात करने तो मुंह खुला के बात कर रहा है, उधर मुंह घुमा के बात कर रहा है, तकब्बुर से बात कर रहा है, ऐसा नहीं। गाल फुलाने में सब आता है, कोई आदमी आपसे मिलने आया और कोई आदमी बात ना करे, हाँ, या मुंह फुला के उधर करे और वहीं से बात करे, हाँ बोलो बोलो सुन रहा हूँ। कभी कभी आदमी ऐसा होता है, अपने काम में लगा है तो बेचारा मिलने आया, हाँ बोलो बोलो सुन रहा हूँ, अरे भाई तो मतलब ये कि आदमी मिलने वाले से या कोई आदमी सामने बात करने, आदमी इज्जत साथ, अपने गाल को मत खुला लोगों के लिए, तकबूर घमंड तो ताजी चीजें नहीं होना चाहिए। वला तमशी फिल अर्ध मरहा, और जमीन में आकर के मत चलना, है मेरे बच्चे जमीन में आकर के मत चलना। इन अल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फखूर, बेशक अल्लाह ताला नहीं मोहब्बत करता है, नहीं पसंद करता है फख्र करने वाले और अकड़ने वाले, हर अकड़ने वाला और करने वाले को अल्लाह पसंद नहीं करता है। वक्त सिर्फ मशी का वक्त मिन सऊती का, और ए मेरे बच्चे दरमियानी रफ्तार में चल, जब भी तुझ जमीन पे चल, कहीं भी चल, सवारी पे चल, दरमियानी रफ्तार, मतलब ना बहुत तेज और ना बहुत स्लो, बीच का रास्ता, बीचो बीच, दरमियानी रास्ता या दरमियानी रफ्तार। तो ए मेरे बच्चे वक्त सिद्ध मशी का, चाल में चलने में दरमियानी रफ्तार को अपना, वक्त मिन सऊती का, और अपनी आवाज को पस्त रख, आवाज को पस्त रख। इन अनकर अस्वात सऊतुल हमीर, और बेशक आवाजों में सबसे ज्यादा जो है बुरी आवाज गधे की आवाज, आवाज में बुरी आवाज किसकी है, अनकर मुनकर, बेशक आवाजों में सबसे मुनकर या बुरी आवाज किसकी है, गधे की है, गधा जब चीखता है लाकर, तो यहां असल में चीखना मुराद है कि आवाज पस्त रख, मतलब कि गधों की तरह चीख मत, चीख चीख करके जो है कोई बात लोगों से मत कर। कुछ लोग होते हैं देखिए कितना मतलब बहुत ज्यादा चीखने वाले, तो एक होता है कि आवाज बुलंद करना, आवाज है आवाज तेज करना, ये एक अलग चीज है आवाज पहुंचाने के लिए, और एक होता है चीखना, चीखना अलग है और आवाज बुलंद करना अलग है। तो गधा जो होता है ना वो ऐसा चीख, मतलब कितना बुरा चीखता है वो, और कई अगर गधे, कई गधे मिलकर के अगर चीखने लगे कितना मतलब कानों कितना बुरा लगता है सुनने में। यहाँ मतलब ऐसे जो आदमी इस तरह की चीख चीख के बातें करता है या, तो उसको गधे की आवाज आवाज से मुशाबहत दी गई। तो कहा कि देख अगर चीखना अच्छी चीज होती ना तो गधा की आवाज सबसे अच्छी होती, लेकिन गधे की आवाज सबसे बुरी है, इसलिए आवाज को पस्त रख। तो यहां तक हज़रत लुकमान की नसीहत थी अपने बेटे को, और यहीं तक खत्म है, और बहुत सारी इतनी मतलब जामे नसीहत है, उलमा ने पूरा बाकायदा एक एक जुमले पे हम गौर करें तो बहुत लंबा हो जाएगा कि मतलब एक एक नसीहत कितनी जामे है। अलम तरो अन अल्लाह सखर लकुम मा फिस समावात व मा फिल अर्द वअसबग अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना, और क्या तुमने देखा नहीं कि बेशक अल्लाह ने कुछ आसमानों में और जो जमीन में है तुम्हारी खातिर उसने पाबंद कर दिया है, आसमान में जो कुछ है, जमीन में जो कुछ है, सबको पाबंद कर दिया है, इसलिए तुम्हारे लिए समंदर पाबंद, तुम्हारे लिए सूरज चांद सितारे हवाएं सब पाबंद तुम्हारे लिए। देखिए कितनी बड़ी नेमत, ये सारी चीजें आसमान और जमीन की तुम्हारी खिदमत के लिए पाबंद,
और उसने उधेल दिया है तुम्हारे ऊपर अपनी नेमत को, अपनी नेमत को, खुली नेमतें, छिपी नेमतें, सब जो नेमतें खुली जाहिर है एकदम दिख रही है, बहुत सारी नेमत तुम्हारे पास, और ऐसी बातनी नेमतें जो तुम जानते हो तुम्हारे अंदर है, कोई नहीं और जानता है, जाहिर नहीं है, तो ये सारी नेमतें उधेल दिया तुम्हारे ऊपर। और फिर भी लोगों में से बाद लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के बारे में लड़ते हैं, झगड़ते हैं बगैर इल्म के, बगैर हिदायत के और बगैर रोशन किताब के। और जब कहा जाता है उनसे कि इत्तिबा करो जो अल्लाह ने नाज़िल किया है, पालू बन्नत तभी हो मैं वजदना अलैहि आबाना, कहते हैं कि हम तो इत्तिबा करेंगे उसी की जिस पर हमने बाप दादा को पाया है। अवलव कान शैतानु यदउहुम इला अज़ाबिस सईर, क्या ऐसा नहीं था, अवलव क्या नहीं, क्या अगर, अवलव क्या अगर, कान शैतानु यदउहुम, शैतान उन्हें बुलाता था, इला अज़ाबिस सईर, आग के अजाब की तरफ, यानी अगर शैतान उनको आग के भड़कती हुई आग के की तरफ जो है अगर बुला रहा था, और मालूम था कि हमारे बाप दादा गलत थे और वो शैतान ने गुमराह किया उन्हें, क्या तब भी ये लोग अपने बाप दादा की जान बूझ करके उन्हीं के रास्ते पे चलेंगे? यहाँ अल्लाह ताला बताना चाहता है तुम्हारे बाप दादा जो थे, तुम्हारे बाप दादा को शैतान ने गुमराह किया, मतलब गुमराह हुए शैतान उनको भड़कती हुई आग की तरफ बुलाया, तो क्या अगर तुमको आज मालूम हो जा रहा है कि वो गलत करते थे, क्या तुम आज जानने के बाद भी वही काम करोगे? और जो शख्स अपना चेहरा अल्लाह के सुपुर्द कर दे, जो बंदा अल्लाह की तरफ अपने चेहरे को झुका दे, फरमाबरदार कर दे, सुपुर्द कर दे, वह मुहसिनुन, और वो खुद नेकी करने वाला हो या खुद मुखलिस हो नेकी करने वाला हो, फकद इस्तमसका बिल उरवतिल उस्का, यकीनन उसने एक मजबूत तरह थाम लिया है, मजबूत करा, जो आदमी अपने चेहरे को अल्लाह की तरफ झुका दे, सुपुर्द कर दे, नेक हो, या उसने मजबूत कड़ा थाम लिया है। वइलल्लाहि आकिबतुल उमूर, और तमाम कामों का अंजाम अल्लाह की तरफ, मजबूत कड़ा थाम लिया मतलब इसका सहारा अल्लाह को मिल जाए, जिसने अपना अपना माबूद, अपना खालिक, मालिक, राजिक और अपना भरोसा जिससे किया जाता, हर सब कुछ अल्लाह को थाम ले, अल्लाह को पकड़ ले, अल्लाह को बना ले, तो बताइए इससे मजबूत कड़ा क्या है, टूटने वाला नहीं है ये, तो बहुत मजबूत सहारा है, बल्कि दुनिया के सारे सहारे टूट जाएंगे। अमन कफरा फला यहज़ुनका कुफ्रुहु, और जो कुफ्र करे, जिसने कुफ्र किया है नबी, जिसने कुफ्र किया, फला यहज़ुनका कुफ्रुहु, तो उसका कुफ्र तुझे गम में ना डाले, जो लोग नहीं मानने वाले उनके कुफ्र से आप गमगीन ना हो। इलैना मर्जिउहुम, उनका लौटना हमारी तरफ है, फनुनब्बिउहुम बिमा यअमलू, तो हम उन्हें खबर देंगे जो वो करते हैं, बेशक अल्लाह ताला तीनों के की बातों को खूब जानने वाला है। नुमत्तिउहुम कलील इला अज़ाबिन क़लील, हम उन्हें फायदा देंगे थोड़ा, दुनिया में थोड़ा फायदा देंगे, ऐसा नहीं कि मतलब गलत काम कर रहा है और कुफ्र कर रहा है तो हम बिल्कुल फौरन जो है दुनिया उससे छीन लेंगे, दुनिया में हम उसे फायदा देंगे थोड़ा। सुमनस्तुरहुम इला अज़ाबिन क़लील क़लील, फिर हम उसे मजबूर कर देंगे, मजबूर कर देंगे सख्त अजाब की तरफ। वला इन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्दा, ऐ नबी अगर आप उनसे पूछें आसमान जमीन किसने पैदा किया, लयकूलुनल्लाह, फौरन क्या कहेंगे, अल्लाह, जरूर कहेंगे अल्लाह। कुल अल्हम्दुलिल्लाह, ऐ नबी आप कहिए सारी तारीफ अल्लाह ही की है, बल अक्सरहुम ला यअलमून, बल्कि उनकी अक्सरियत नहीं जानती है। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमान और जमीन में है। इन्नल्लाहु वल गनीउल हमीद, बेशक अल्लाह वही गनी है, काबिल तारीफ है, गनी है, बेनियाज है, काबिल तारीफ है। वलो अन्ना मा फिल अर्द मिन शजरतिन अक्लाम, और अगर जो कुछ जमीन में पेड़ हैं वो कलम बना लिए जाए, वल बहरो यमुद्दुहु मिन बादिहि सबातु अबहरिन, और जितने समंदर हैं वो रोशनाई हो जाए, मिन बादि सबातु अबहरिन, और उसके बाद सात समंदर और भी मिला लिए जाए, मान नफिदत कलिमातुल्लाह, तो अल्लाह के कलिमात खत्म नहीं होंगे। इससे पहले भी सूरह कहफ के अंदर हम पढ़ के आए हैं कि अगर जमीन पे जितने भी समंदर हैं सबको रोशनाई बना ली जाए और सारे दरख्त को कलम बना लिया जाए और अल्लाह की कलिमात को लिखने लगे
तो सब खत्म हो जाएगा, लेकिन अल्लाह के कलिमात, यहाँ भी वही कहा गया सारी जमीन के पेड़ को कलम कर लिया जाए और समंदर जितने हैं सबको रोशनाई और सात समंदर और मिला लिया जाए, अल्लाह के कलिमात खत्म। इतनी बड़ी मतलब अल्लाह के कलिमात, अल्लाह का जो अल्लाह की जो कुरान मजीद, ये भी अल्लाह के कलिमा, अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह की जो तारीफ है, बड़ाई है, अल्लाह ताला की जो खूबी है, कौन लिख पाएगा उसे। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक अल्लाह ताला गलबे वाला और हिकमत वाला है। मा खल्कुकुम वमा वला बअथुकुम इल्ला कनफ्सिन वाहिदा, नहीं है तुम्हारा पैदा करना और न तुम्हारा उठाना मगर एक जान की तरह, तुम्हारा पैदा करना तुम्हारा उठाना एक जान की तरह, मरने के बाद दोबारा उठने के बारे में तुमको शक हो रहा है, हड्डी हो जाएंगे, मर जाएंगे, गल जाएंगे, हाँ तुमको इस बारे में तुमको तरद्दुद हो रहा है दोबारा जिंदा कैसे करेंगे, जिंदा किए जाएंगे नहीं जिंदा किए जाएंगे। अल्लाह फरमाता है तुम सबको पैदा करना और दोबारा जिंदा करना अल्लाह ताला के लिए एक शख्स के पैदा करने और जिंदा करने की तरह, जैसे एक शख्स है उसको पैदा करना और जिंदा करना, सारी मखलूक को पैदा करना दोबारा एक ही जान की तरह, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं। जैसे कोई एक जान को बनाना हो तो ऐसे अल्लाह के सारी इंसानियत को दोबारा पैदा करना दोबारा उठाना एक जान की तरह पर कोई मुश्किल अल्लाह के लिए नहीं। इन्नल्लाह समीउन बसीर, बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला और देखने वाला है। अलम तरा अन्नल्लाह युलिजु लैला वन्नहारी, क्या तुम देखते नहीं कि बेशक अल्लाह ताला रात को दाखिल करता है दिन में और दिन को दाखिल करता है रात में, मुसख्खरा शम्स वल कमरा, और सूरज और चांद को पाबंद कर दिया, कुल्लु यजरी इला अजलिन मुसम्मा, हर एक जारी है चल रहा है अपने एक मुकर्रर वक्त की तरफ। वअन्नल्लाह बिमा तअमलून खबीर, और बेशक अल्लाह ताला जानता है जो तुम कर रहे हो उसकी खबर रखने वाला है। जारी कभी अन्नल्लाह वल हक व अन्नमा यदउन मिन दुनिल बातिल, और ये इसलिए है कि बेशक अल्लाह ताला अल्लाह ही है जो हक है व अन्नमा यदउन मिन दुनिल बातिल, और जो ये पुकारते हैं अल्लाह के सिवा वो सब बातिल है। बस एक जुमले में अल्लाह ने, अल्लाह हक है और अल्लाह के सिवा जिनको पुकारा जाता है वो क्या है, सब बातिल है। अन्नल्लाहु वल अलीयुल कबीर, और अल्लाह वही बुलंद और बहुत ही बड़ा है, बेहद बुलंद और बेहद बड़ा है। अलम दरा अन्नल फुल्का तजरी फिल बहरी बिनिअमतिल्लाह, क्या तुम देखते नहीं कि कश्ती चलती है समंदर में अल्लाह की नेमत से चलती है। लियुरीकुम मिन आयाती, ताकि वो तुमको दिखाए अपनी निशानियों में से। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिकुल्लि सब्बारिन शकूर, बेशक अल्लाह ताला, बेशक इसमें निशानी है, बेशक इसमें निशानी है कि कुल सब्बारी शकूर, हर सब्र करने वाले और शुक्र करने वाले की, दो अल्लाह की दो सिफत है बंदे की जो बहुत ही बड़ी क्वालिटी है, सब्र और शुक्र। अल्लाह कह रहा है इसमें निशानी है सब्र करने वाले और शुक्र करने वाले के लिए, मुसीबत आई तो सब्र और खुशहाली आई तो शुक्र। वइदा गशियहुम मौजुन कद्दुलल, और जब उन्हें ढांप लेती है मौज सायबानों की तरह, जैसे साया होता है चारों तरफ से घिर जाए, जब उन्हें मौज साये की तरह ढांप लेती है, दाउल्लाह मुखलिसिन लहुद्दीन, तो अल्लाह को पुकारते हैं उसके लिए दीन को खालिस करते हुए, अलम्मा नजाहुम इलल बर्री, और जब उन्हें निजात दे देते हैं हम खुश्की की तरफ, फमिनहुम मुक्तसिब, तो उनमें से कुछ लोग होते हैं जो सीधे रास्ते पे होते हैं, जो वादा किया उससे कायम रहते हैं। और नहीं इनकार करता है हमारी आयतों को मगर कुल्लु खत्तारिन कफूर, जो अहद तोड़ने वाला और बेहद नाशुक्र है, हर अहद तोड़ने वाला, वादा किया वादा तोड़ने वाला, अल्लाह से वादा किया अल्लाह बता ले एक बार निजात दे दे, हाँ कितने लोग हैं मुसीबतों में वादा करते हैं अल्लाह इस बीमारी से निजात दे दे, नमाज का पाबंद हो जाऊं, नमाज कभी छोड़ूंगा नहीं, ये करूंगा वो करूंगा, इतने इबादतें करूंगा अल्लाह एक बार सेहत दे दे, कितने लोग मांगते हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला खुशहाली और अपनी नेमत निछावर कर देता है किया हुआ वादा, मुसलमान कितने भूल जाते हैं, ये तो मुशरिकीन थे। लग रहा है कि हमारी आयतों को इनकार करने वाले वही लोग होते हैं जो वादा तो अहद खिलाफी यानी अहद तोड़ने वाले और नाशुक्रे जो होते हैं। या अय्युह अन्नास उत्तकु रब्बकुम वख्शौ यौमन ला यज़ी वालिदुन अन वलदिही, ऐ इंसानों ऐ लोगों डरो अपने रब से
वक्षव यौमन, और डरो उस दिन से जिस दिन कोई वालिद अपने औलाद के काम नहीं आए और ना कोई औलाद नफा देने वाली है या काम आने वाली है अपने वालिद के किसी भी चीज में, किसी भी चीज में काम नहीं आएगा, ना बाप बेटे का काम आएगा और ना कोई बाप किसी काम आने वाला है अपने बेटे के और ना बेटा बाप के। इन वादल्लाहि हक्कुन फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, तुम्हें धोखे में ना डाल दे दुनिया की जिंदगी। अल्लाह कह रहा है देखो तुम्हें दुनिया की जिंदगी धोखे में ना डाल दे। वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गुरूर, और तुमको धोखे में ना डाल दे अल्लाह से धोखेबाज, कौन? शैतान। तुमको शैतान या धोखेबाज जो है तुमको अल्लाह से धोखे में ना डाल दे। इस दुनिया की चमक दमक में पढ़ के कहीं तुम आखिरत को ना भूल जाओ, तैयारी करो आखिरत की, उस दिन के आने से पहले डरो जिस दिन कोई बाप किसी बेटे के काम नहीं आएगा और बेटा बाप के काम कुछ नहीं। एक करीबी रिश्ता है दुनिया में बाप बेटे का, कितना करीबी रिश्ता होता है दुनिया में, कितनी मदद करता है बेटा बाप की, बाप बेटे का वहां कोई काम नहीं आएगा, वहां आदमी का अमल टिका गया। कहीं शैतान तुमको धोखेबाज तुमको धोखे में ना डाल दे आखिरत के बारे में। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्सा, बेशक अल्लाह के पास कयामत का इल्म है। युनज़्ज़िलु गैस, और वो बारिश बरसाता है। वयअलमु मा फिल अरहाम, और वही जानता है कि रहम के अंदर क्या है, रहम के अंदर क्या है वही जानता है, माँ के पेट में बच्चा है बच्ची है लड़का लड़की या इसके अलावा अंधा होगा बहरा होगा, हाँ कैसा उसका दिल होगा, नेक होगा बुरा होगा, तफसील किसी को मालूम? मशीन के जरिए इतना मालूम कर लेना, जींस मालूम करने से क्या बात, सिर्फ जींस मालूम करना है, जींस मालूम करने से कोई कमाल नहीं है। असल ये कि वो जो है तो बता सकता है कि वो अंधा पैदा होगा क्या, अंधा है बहरा है भूखा पैदा होगा क्या है माँ के पेट में, तफसील पूरी डिटेल अल्लाह को मालूम। माँ तदरी नफ्स माज़ा तक्सिबु गदा, और कोई तुम में से नहीं जानता है कि वो कल क्या कमाएगा, कल क्या कमाएगा नहीं जानता। और तुम में से कोई नहीं जानता कि वो किस जमीन में मरेगा, किस जमीन में उसकी मौत आए, जहां लिखा है वहां बराबर पहुंच जाता है। कितने लोग होते हैं जिंदगी भर कहीं और रहते हैं लेकिन मौत जब आती है उससे पहले कोई ना कोई बहाना होता है और आदमी वहां पहुंच जाता है। इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, और बेशक अल्लाह ताला इल्म वाला और खबर रखने वाला है। यहाँ पांच चीजों के बारे में बताया गया, कयामत का इल्म, बारिश कब होगी उसका इल्म, माँ के पेट में क्या है तफसील अल्लाह को मालूम, और कौन कल क्या कमाएगा नहीं मालूम, और किस जमीन में मरेगा अल्लाह को मालूम। ये सब पांच ऐसी गैब की चीजें अल्लाह के अलावा कोई इन्हें नहीं जानता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, ये सूरह सजदा है, तनामी सजदा। तंजीलुल किताब ला रैब फीह मिन रब्बिल आलमीन, इस किताब का नाजिल करना जिसमें कोई शक नहीं है जहानों के रब की तरफ, तमाम जहान का रब जो है उसकी तरफ से किताब नाजिल हुई, इसमें कोई शक नहीं। हम यकूलून अफ्तरा, क्या वो लोग कहते हैं कि उसने उसे गढ़ लिया है, अल्लाह के नबी के बारे में बोलते थे इसने इसको गढ़ लिया है। बल हुवल हक मिन रब्बिका, बल्कि वो सच है आपके रब की हक है आपके रब की जानिब से। तुंदिर कौमन मा आताहुम मिन नज़ीर, ताकि आप डराएं एक कौम को कि नहीं आया उनके पास को डराने वाला आपसे पहले। लअल्लहुम यहतदून, ताकि वो हिदायत पाएं। आपसे पहले बहुत सदियां गुजर गई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम इसहाक अलैहिस्सलाम के बाद कोई यहाँ मक्का में नहीं आया आपके बाद, इसलिए आप इनको डराएं क्योंकि ताकि ये लोग हिदायत पा जाएं। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ही है जिसने पैदा किया आसमान और जमीन को और उसके दरमियान जो कुछ है। सित्तति अय्यामिन, छह दिनों में, तुम मस्तवा अल अर्श, तो वो मुस्तवी हुआ बुलंद हुआ अर्श पर। मालकुम मिन दूनिही मिन वलीय्यिन वला शफी, नहीं है तुम्हारे लिए कोई उसके अलावा कोई दोस्त और ना कोई सिफारिशी, कोई सिफारिशी और दोस्त अल्लाह के सिवा नहीं है। अफला तदक्करो, अफला तदक्करोन, क्या तुम नसीहत नहीं पकड़ते। उदब्बिरुल अम्र मिन अस्समाई, और वही मैनेज करता है आसमान से मामलात की। उदब्बिर, तदबीर करता है, तदबीर करता है सारे मामलात की आसमान से इलल अर्ज़, जमीन की तरफ सारे फैसले वहां से होते हैं। तुम यारुजु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु अल्फ सनत मिम्मा तअद्दून, फिर वो सारे फैसले चढ़ जाते हैं, वापस चढ़ाए जाते हैं उसकी तरफ। यौम इंसाना मिकदार, एक ऐसे दिन में जिसकी मिकदार जिसकी मिकदार जो है हजार साल के बराबर है। मिम्मा तअद्दून, जो तुम शुमार करते हो, यानी सारे फैसले अल्लाह ताला आसमान से करता है जमीन पर।
सारे फैसले वहां से होते हैं, तो वो सारे फैसले सारे क्या हुए क्या नहीं, पूरा जो है अल्लाह की तरफ लौटाए जाते हैं, लौटाए सारे फैसले जो अल्लाह के हैं वो अल्लाह की तरफ लौटाए जाते हैं एक ऐसे दिन में जिसकी मिकदार 1000 साल के बराबर है जो तुम शुमार करते हो। अब 1000 साल में बहुत सारी तफसील है, उलमा ने जो जिक्र किया है 1000 साल क्या है, जो फैसले यहाँ से आसमान की जानिब जाते हैं वो एक ऐसे दिन में जाते हैं जो जिसकी जिसकी मिकदार हजार साल के बराबर, जो हम हमारा जो 1000 साल है 1000 साल, इसमें कई बातें उलमा ने जिक्र किया है और कई बातें कही हैं। फाजुलमा ने यह बात भी कही है कि जो आसमान और जमीन की जो दूरी है, आसमान और जमीन की दूरी तो ये 500 साल की है, यानी 500 साल की मसाफत आसमान से, हदीस में भी है सही हदीस है कि आसमान से जमीन की दूरी जो है 500 साल की मसाफत, इतनी दूरी है 500 साल आदमी जहां पहुंचेगा तो इतनी दूरी आसमान और जमीन की है। तो अब इसके एतबार से आसमान में चढ़ना और वापस आना दोनों में जाने में 500 साल और आने में 500 साल, कितना हुआ 1000 साल। बाज़ उलमा ने यह बात भी कही है कि फरिश्तों का जो आसमान मतलब फरिश्तों का जमीन की तरफ आना और फिर वो अल्लाह के अहकाम को अल्लाह की तरफ ले जाना, तो 500 साल आने में 500 साल जाने में, ये जो मसाफत है ये बताने के अतबार से, लेकिन एक लम्हे में कर लेते हैं फरिश्ते जो है वो एक लम्हे में कर लेते हैं फौरन, लेकिन चूंकि मसाफत इतनी है इंसानों के अतबार से मतलब 1000 साल आने जाने में लग सकते हैं आसमान की जाने, लेकिन फरिश्ते उसको फौरन कर लेते हैं, तो वो उस एतबार से कहा गया कि 1000 साल के बराबर, वो इंसानों को समझाने के एतबार से कि एक ऐसे दिन में अल्लाह की तरफ पेश किए जाते हैं सारे मामला लौटाए जाते हैं जिसकी मिकदार 1000 साल है। बहरहाल अल्लाह बेहतर जानता है, ज़ालिका आलिमुल ग़ैब वश्शहादा, और ये ज़ालिका वही है अल्लाह ही है जो जानने वाला है गायब को और हाजिर को, पोशीदा और छिपा सबको जानने वाला है, अल अज़ीज़ुर रहीम और जो गलबे वाला और रहम करने वाला है, अल्लज़ी अहसना कुल्ल शैइन, जिसने पैदा किया हर चीज को, खल्क़हू अहसना कुल्ल शैइन खल्क़हू, जिसने हर चीज को बेहतर और अच्छे अंदाज में पैदा किया, वबदा खलक़ल इंसान मिन तीन, और फिर इंसान को पैदा किया मिट्टी से, हर चीज की शक्ल सूरत उसने अच्छी बनाई और इंसान की पैदाइश उसने किससे किया मिट्टी से, शुरुआत इंसान की मिट्टी से हुई, तुम जाल रसूलहु मिन सुलालत मिन माइन महीन, फिर उसने उसकी नस्ल को एक हकीर पानी के खुलासे से बनाई, पहला इंसान मिट्टी से, उसके बाद इंसानों की जो नस्ल है वो पानी से, हकीर पानी के जो है खुलासे से जो है बनाया, तो मसव्वा हुआ नफख फीह मिन रूहिही, फिर उसने दुरुस्त किया, तो मसव्वा हु, फिर उसने दुरुस्त किया यानी इंसान जो अल्लाह ताला बनाता है माँ के पेट में सारी चीजें ठीक ठाक करना, तो मसव्वा हु, फिर ठीक ठाक किया उसने, ونفق فيه من روحه और उसने फूका अपनी रूह, وجعل لكم السمع والابصار और बनाया तुम्हारे लिए कान को आंख को والافئده और दिल को, قليلا ما تشكرون बहुत थोड़ा तुम शुक्र करते हो, यानी अल्लाह ताला ने आगे पेट में एक पानी के कतरे से क्या क्या क्या, फिर उसने कान नाक दिल आंख आंख सारी चीजें, यहाँ तीन चीजें जिक्र की गई लेकिन सारी चीजें हाथ पैर उंगलियां अल्लाह बनाता है लेकिन तुम बहुत कम शुक्र करते हो। وقالوا اذا ضللنا في الارض انا لفي خلق جديد, और उन्होंने कहा कि क्या जब हम गुम हो जाएंगे जमीन में, यानी सड़ गल करके गुम हो जाएंगे खत्म हो जाएंगे, انا لفي خلق جديد, क्या हम नए सिरे से पैदा किए जाएंगे, नई पैदाइश में हमको पैदा किया जाएगा, بل هم بلقاء ربهم كافرون, बल्कि ये लोग अपने रब की मुलाकात का इनकार करते हैं, قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون, ऐ नबी आप कह दीजिए तुम्हारे ऊपर मौत का फरिश्ता, يتوفاكم قل, ऐ नबी आप कह दीजिए يتوفاكم, तुम्हें पूरा पूरा तुम्हें फौत देगा या तुमको पूरा पूरा कब्ज कर लेगा, ملك الموت मौत का फरिश्ता तुमको फौत देगा, الذي وكل بكم, जो तुम्हारे ऊपर मुकर्रर कर दिया गया है, ثم الى ربكم ترجعون, फिर तुम्हें अपने रब की तरफ तुम लौटाए जाओगे, और अगर तू देखे आए होंगे अपने रब के पास, है नबी कयामत के दिन आप देखेंगे कि जब मुजरिम अपने सरों को झुकाए होंगे अपने रब के पास और कहेंगे रब बना आप सरना व समीना, ऐ हमारे रब हमने देख लिया और हमने सुन भी लिया, पर जी अन्ना अमल सालिहन, हमें लौटा दे एक बार
हम नेक अमल करेंगे इन्ना मोकिनून, और हम यकीन करने वाले हैं, हाँ हम नेक अमल करेंगे। तो यही बात क़यामत के दिन जो लोग कहेंगे लौटा दे एक बात, वलौ शीना लआतैना कुल्ल नफ्सिन हुदाहा, और अगर हम चाहें, अगर हम चाहते हर नफ्स को हिदायत दे देते, हर नफ्स को हम हिदायत दे देते, वलाकिन हक़्क़ुल क़ौलु मिन्नी लअमलअन्ना जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नास अजमईन, लेकिन हक मेरी तरफ से साबित हो चुका है एक बात, यानी हक़्क़ुल क़ौल सच्ची बात मेरी तरफ से तय हो चुकी है, पक्की हो चुकी है मेरी तरफ से एक बात कि मैं जरूर जन्नत को और जहन्नम को भर दूंगा लोगों से, जन्नत और जहन्नम को तमाम लोगों से भरूंगा, ये बात मेरी तय हो चुकी है। फज़ूक़ु बिमा नसीतुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, तो तुम चखो जो तुमने भुला दिया था आज के दिन की मुलाकात, लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, जो तुमने अपने इस दिन की मुलाकात भुला दिया था आज चखो उसका मजा, इन्ना नसीनाकुम, हम भी तुमको भुला रहे हैं, फज़ूक़ु अज़ाबल ख़ुल्दी, और चखो हमेशगी वाला अज़ाब, बिमा कुंतुम तअमलून, जो तुम काम किया करते थे दुनिया में, जो तुम करते थे अब हमेशगी वाला मजा चखो। इन्नमा युमिनु बिआयातिना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुक्किरू बिहा ख़र्रू सुज्जदन वसब्बहू बिहमदि रब्बिहिम वहुम ला यस्तकबिरून, और बेशक ईमान वाले, यानी ईमान वाले बंदे कौन है, इन्नमा युमिनु, ईमान वाले सिर्फ तो वही हैं जो हमारी आयतों पर, बिआयातिना इन्नमा युमिनु बिआयातिना अल्लज़ीना, हमारी आयात पर तो वही लोग ईमान लाते हैं, कौन लोग, अल्लज़ीना इज़ा ज़ुक्किरू, जब उन्हें उनके साथ नसीहत की जाती है, ख़र्रू सुज्जदन वसब्बहू, वो फौरन सजदे में गिर जाते हैं और अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं उसकी हमद के साथ, रब की तस्बीह बयान करते हैं उसकी हमद के साथ, कौन ला यस्तकबिरून, और तकबर नहीं करते। यहाँ ईमान वाले बंदों की, जो ईमान वाले बंदे होते हैं हमारी आयतें उनके सामने जब पढ़ी जाती हैं वो तकबर नहीं करते और अल्लाह की तस्बीह और तहमीद बयान करते हैं, सजदे में गिर जाते हैं, ये उनकी तारीफ है। सदजाफा जुनूबुहुम, और उनके पहलू बिस्तर से अलग रहते हैं, उनके पहलू यानी रात में उठ के अल्लाह की इबादत करना, सतजाफा जुनूबुहुम, उनके पहलू उनकी यानी उनके करवटें जो है वो अलग होती हैं उनके बिस्तरों से, तदऊना रब्बहुम खौफ व तमअ, पुकारते हैं अपने रब को खौफ और उम्मीद के साथ, और मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिक़ून, और जो हमने रोजी दिया उसमें से खर्च करते हैं, अल्लाह तआला नफ्स मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, तो कोई नहीं, जब कोई नफ्स नहीं जानता है क्या उनके लिए छिपा के रखा गया है उनके आंखों की ठंडक के लिए, कोई नहीं जानता है जन्नत में अल्लाह ने जन्नतियों की आंखों की ठंडक के लिए क्या छिपा के रखा है, कोई नहीं जानता है, कोई नहीं जानता है। इसलिए हदीस में आता है कि मा ला ऐनुन रात वला उज़ुनुन समियत, किसी आंख ने देखा नहीं, ऐसी नेमतें हैं किसी आंख ने देखा नहीं है, किसी कान ने सुना नहीं है, किसी के दिल पे उसका ख्याल भी नहीं आया, ऐसी नेमतें अल्लाह ने छिपा के रखी हैं। वही बात यहाँ है, किसी नफ्स को नहीं मालूम कि उसकी आंखों के ठंडक के लिए क्या छिपा के रखा है। जज़ाम बिमा कानू यअमलून, के बदला है उनका जो वो अमल करते थे। अफ़मन काना मोमिनन कमन काना फासिकन ला यस्तवून, क्या जो मोमिन हैं ईमान वाले हैं क्या वो फासिक की तरह हैं, ला यस्तवून, दोनों बराबर नहीं है, मोमिन और फासिक बराबर नहीं है। अम्मल लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए, फलहुम जन्नातुल मावा, तो जन्नत उनका ठिकाना होगी। नुज़ुलम बिमा कानू यअमलून, ये मेहमानी है उनके लिए जो वो अमल करते थे। व अम्मल लज़ीना फसकू, और जो लोग फासिक हैं जिन लोगों ने फस्क किया, मावाहुम नार, उनका ठिकाना जहन्नम होगा। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा, जब जब वो इरादा करेंगे, अन यखरुजू मिन्हा, कि उससे निकलें, उईदू फीहा, वो लौटा दिए जाएंगे उसमें। वकील लहुम ज़ूक़ू अज़ाबन नार, और कहा जाएगा उनसे कि चखो अज़ाब का, आग के अज़ाब, आग का अज़ाब चखो, अल्लज़ी कुंतुम बिही तुकज़्ज़िबून, जो तुम झुठलाया करते थे। वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यर्जिऊन, और यकीनन हम उन्हें करीब तरीन अजाब का कुछ हिस्सा देंगे, चखाएंगे, करीब तरीन अजाब का कुछ हिस्सा चखाएंगे, दूनल अज़ाबिल अकबर, बड़े अजाब से पहले, बड़े अजाब से पहले, लअल्लहुम यर्जिऊन, ताकि वो पलट आए। यहाँ दुनिया में बहुत सारी तकलीफें, मुसीबतें, अल्लाह की तरफ से आजमाइशें आती हैं, ये सब अल्लाह फरमाता है कि हम तुम्हें चखाएंगे करीब वाला अजाब, ये भी अल्लाह की तरफ से एक दुनियावी अजाब है,
हम तुमको चखाएंगे लाल लोमे जिरोन ताकि वो लौट आए। तो मतलब बड़ा अजाब मौत के बाद आखिरत में, तो बड़े अजाब से पहले हम तुमको दुनिया में अजाब चखाते हैं ताकि तुम पलट आओ। तो मालूम होता है कि इंसान को अपने गुनाहों से तौबा करना चाहिए मुसीबतों में तकलीफों में। ओमन अजल्लामन दुखरा भी आयात रबी ही, और उससे बड़ा जालिम कौन होगा कि जिसके सामने हमारी आयतों का जिक्र किया जाए तुम आरदा वो मुंह मोड़ के चला जाए। इन्ना मिनल मुजरिमीन मुंतकिमून, बेशक हम मुजरिमों से इंतकाम लेने वाले बदला लेने वाले हैं। वलकद आतैना मूसा किताब फला तकुन फी मिरयतिन, और यकीनन हमने दिया मूसा अलैहिस्सलाम को किताब फला तकुन फी मिरयतिन मिन लिकाइही, तो आप नहीं होना शक में मिन लिकाइही उसकी मुलाकात से, अल्लाह की मुलाकात से कभी शक में नहीं पड़ना। वजअलनाहु हुदन लिबनी इसराइल, पर हमने उसको हिदायत का जरिया बनाया था बनी इसराइल के लिए। किताब कौन सी? तौरात। वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना, और हमने बनाया उनमें से बहुत सारे अइम्मा इमाम बनाए थे रहबर बनाए थे बनी इसराइल में। यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू, कि वो हिदायत करते थे रास्ता दिखाते थे हमारे हुक्म पे। लम्मा सबरू, जब उन्होंने सब्र किया, जब उन्होंने सब्र किया तो हमने उनको जो है इमामत या पेशवा रहबरी उनको हमने दिया था। वकानू भी आयातना यूकिनून, और वो हमारी आयतों पर यकीन रखते थे। इन्ना रब्बका हुवा यफ्सिलु बैनहुम यौमल क़ियामति, बेशक आपका रब फैसला करेगा उनके दरमियान क़ियामत के दिन। इमा कानू फी यख्तलिफून, जिसमें वो इख्तलाफ करते थे। अवलम यहदि लहुम कमा हलकना मिन क़ब्लिहिम, क्या ये बात उनके हिदायत के लिए काफी नहीं है कि हमने कितनी बस्तियों को इनसे पहले हिला कर दिया। यमशून फी मसाकिनिहिम, ये चलते हैं उनके घरों में, यानी क्या ये नहीं है कितनी बस्तियां हमने इन मक्का के मुशरिकीन से पहले हलाक कर दिया। इनके घरों में चलते हैं, मतलब कि लोग सफर करने में जाने आने में उसी रास्ते से जाना इनको दिखाई देता है, ये उनके घरों में चलते हैं मतलब उनके रास्ते से जाते हैं। इन नफी दाली कल आयाती अफला यस्मऊन, बेशक इसमें निशानी है, क्या तुम सुनते नहीं, क्या तुम सुनते नहीं गौर नहीं करते। अवलम यरू अन्ना नसूक अलमा इलल अर्दिल जुर्द फनुखरिजुहु ज़रअन, क्या ये लोग देखते नहीं कि बेशक हम पानी को चटियल जमीन की तरफ आंक कर ले जाते हैं। अन्ना नसूक अल अर्दिल जुर्द, हम पानी को हाथ कर ले जाते हैं चटियल मैदान की तरफ, चटियल जमीन की तरफ। फनुखरिजुहु ज़रअन, फिर हम उससे निकालते हैं खेतियों को, ताकुलु मिन्हु अनआमहुम अनआमहुम अनसुम, खाते हैं उससे उनके जानवर और वो खुद भी। अफला युबसिरून, क्या देखते नहीं। वयकूलून मता हाज़ल फतह इन कुंतुम सादिकीन, और वो कहते हैं कि ये फैसला कब है अगर तुम सच्चे हो, फैसला कब बताओ, अजाब कभी आने वाला है बताओ अगर सच्चे हो। कद यो का कुल है नबी, आप कह दीजिए यौमल फतह ला यनफउ लदीना कफरू ईमानहुम, जिस दिन फैसला होगा उस दिन किसी भी काफिर का ईमान नफा नहीं देगा। फला हुम युंदरून, और ना ही वो मुहलत दिए जाएंगे। فأعرض عنهم اے نبی, آپ ان سے اعراض کریں, اوائڈ کریں, منہ موڑ لیں ان سے۔ وانتظر انہم منتظرون, وانتظر اور آپ انتظار کریں, انہم منتظرون اور وہ خود انتظار کرنے والے ہیں۔ یہ بھی سورہ مکی ہے, اور جو ہے بار بار جو ہے انہیں آخرت کی اور توحید کی دعوت ان کو دی گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین۔ یہ سورہ احزاب, احزاب کا مطلب گروہ ہوتا ہے, جماعت, بہت ساری جماعتیں۔ तो एक ऐसा दौर आया है मदीने के ऊपर जब सारी कुफ्र की ताकतें इस्लाम के दुश्मन की, इस्लाम के जितने दुश्मन थे सब एक हो गए थे, मुसलमानों को छोड़ के जितने भी दुश्मन थे मुसलमानों के सब एक हो गए थे। मक्का के मुशरिकीन और मक्का के बाहर के जितने मुशरिक थे सारे कबीले एक हो गए थे, और मुनाफिकी यानी जो मुनाफिकीन थे वो भी, और इसी के साथ साथ जो मदीने के यहूदी थे और मदीने के बाहर भी यहूदी, सब एक हो गए, और सब लोगों ने मिल करके मदीने का घेराव कर लिया था सन 5 हिजरी में। हाँ, सन 5 हिजरी में ऐसा हो चुका है। और फिर एक साल तक उसी मौके पर नबी ने और सारे सहाबा ने खंदक खोदी थी, खंदक मदीने के चारों तरफ जो है खंदक खोदी गई थी ताकि दुश्मन यहां से अंदर ना पाए। अल्लाह के नबी ने खुद फावड़ा उठा देता, अपने कुदाल से आपने भी खंदक खोदी थी, मिट्टियां उठा उठा करके आप फेंक रहे थे, और बहुत ही तंगी और बहुत ही सारी जंगों में ये जंग जो है बहुत ही मुसलमानों के लिए भारी हो गई थी। और जंग हुई नहीं थी लेकिन जो तकलीफ, जो डर था कि सारे चारों तरफ से मदीने को जो है मदीना घिर गया था, बीच में मुसलमान थोड़े से 1000-1500 जो भी रहे होंगे, तो एकदम बिल्कुल जो है ये
गज़वे अहज़ाब है, अहज़ाब मतलब सारी जमातें एक हो गई मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने, एक महीने का घेराव था, एक महीने तक वो लोग टिके रहे, फिर अल्लाह ताला की मदद आई और अल्लाह ने एक आंधी भेज दिया जिससे उनके सारे खेमे उलट गए, सारी जो है रस्सियां तोड़ा तोड़ा के जानवर भागने लगे और ठंडी ठंडी हवा, इतनी सख्त सर्दी का ठंड हवाएं, और वो सब के सब जो है भाग गए। तो ये उसी का जिक्र है। और इस सूरे में बहुत सारी जमाने जाहिलियत की रस्मों को अल्लाह ने तोड़ा है, बहुत सारी रस्म जो जमाने जाहिलियत में जो दीन का हिस्सा बन गई थी, जिनको तोड़ना आसान नहीं था, अल्लाह ने उन रस्मों को नबी के जरिए तोड़वा दिया। तो ये सूरह है, या अय्युहन नबी इत्तकिल्लाह, या अय्युहन नबी, देखिए अल्लाह ने कुरान में कहीं भी नबी का नाम नहीं लिया, या मोहम्मद नहीं कहा, कि अल्लाह के नबी की शान है। और नबियों के बारे में या नूह या मूसा, हाँ अल्लाह ने कुरान में जो है कई नबियों का जिक्र, या लूत, लेकिन नबी के लिए अल्लाह ने कभी भी या मोहम्मद नहीं कहा, नाम लेके अल्लाह ने नहीं कहा। हाँ नबी का नाम आया लेकिन या अल्लाह ने पुकारा नहीं नाम लेकर के नबी। ये भी उलमा ने कहा बहुत बड़ी, अल्लाह ने नबी की इतनी ताजीम किया, इतनी ताजीम किया है, कभी अल्लाह ने या मोहम्मद नहीं कहा बल्कि या अय्युहन नबी कहा। और ये या अय्युहन नबी ना इसी सूरह में 5 बार आया, अय्युहन नबी, और नबी के मामला ज्यादा इसमें आए, या अय्युहन नबी, ए नबी इत्तकिल्लाह, आप डरें अल्लाह से, तकवा अख्तियार करें, वला तुतिउल काफिरीन वल मुनाफिकीन, और काफिरों और मुनाफिकों की इताअत ना करें, इन्नल्लाह, अब वही आपके जहन में होना चाहिए सारी बातें कि जो सारे मुनाफिकीन कुफार एक हो गए थे, तो आम मुनाफिकीन और कुफार की बातें ना माने, इन्नल्लाह ताला अलीमन हकीमा, और बेशक अल्लाह ताला इल्म वाला हिकमत वाला है, वब्तगी मा यूहा वस्तबी मा यूहा इलैका मिन रब्बिका, और आप इत्तिबा करें जो आपकी तरफ वही की जाती है आपके रब की जानिब से, इन्नल्लाह काना बिमा तअमलून खबीरा, बेशक अल्लाह ताला जो कुछ आप कर रहे हैं अल्लाह ताला उसकी खबर रखने वाला है, वह तवक्कल अलल्लाह, और आप भरोसा करें अल्लाह पर, वकफा बिल्लाही वकीला, और अल्लाह काफी है वकील के लिए यानी कारसाज के लिए, काम बनाने के लिए, मा जअलल्लाह लरजुल मिन कलबैन, नहीं बनाया अल्लाह ने किसी इंसान किसी आदमी के सीने में दो दिल, फिजौती किसी आदमी के सीने में अल्लाह ने दो दिल नहीं बनाया है, मा जअल अज़वाजकुम अल्लाही तुज़ाहिरूना मिनहुन्ना उम्महातिकुम, और नहीं बनाया तुम्हारी बीवियों को जिनसे तुम ज़िहार करते हो जिनको तुम माँ कह देते हो, मिनहुन्ना उनमें से उम्महातिकुम तुम्हारी माएँ, यानी वो तुम्हारी माएँ नहीं हो जाती है, तुम्हारे माँ बोलने तुम्हारी माएँ नहीं हो जाती हैं, वमा जाला अदियाकुम अबनाकुम, और नहीं बनाया तुम्हारे मुँह बोला बेटे को तुम्हारा हकीकी बेटा, दारिकुम कौलकुम बिअफवाहिकुम, और ये तुम्हारे मुंहों की बात है, वल्लाहु यकूलून अल-हक, और अल्लाह हक कहता है, वह हुआ यहदी सबील, और वही हिदायत देता है रास्ते की। ये भी जब जमाने जाहिलियत की रस्म थी कि बहुत सारे लोग अपनी बीवी को अपने लिए कह देते थे कि तू मेरे ऊपर मेरी माँ के पीठ की तरह हराम है, तो वो गोया कि एकदम जो है वो तलाक हो जाता था और हमेशा के लिए, तो माँ बोलने से ऐसा कहते थे वो लोग माँ कि तू मेरे लिए मेरी माँ की तरह से है, मेरी माँ की पीठ की तरह से है, इस तरह कह देगा जिसको ज़िहार कहा जाता है, आगे इसका हुक्म आएगा सूरह मुजादला में। तो ये ऐसा जमाने जाहिलियत, अल्लाह ने कहा किसी को माँ बोल देने से वो माँ नहीं हो जाएगी और जो है यानी हकीकी माँ नहीं होगी, किसी को बेटा पाल लेने से बेटा बना लेने से किसी को बेटा कह देने से वो आदमी उसका बेटा नहीं हो जाएगा हकीकी। अब चूंकि अल्लाह के नबी सल्लम जमाने जाहिलियत में ऐसा होता था कि अगर कोई आदमी किसी को अडॉप्ट कर ले मतलब बेटा बना ले और अपना बेटा बना ले तो हकीकत में उसका बेटा माना जाता था, वरासत में उसको बाकायदा वो वारिस होता था और उसको उसके उसी बाप के नाम से पुकारा जाता था, जिसने पाला है जिसने उसको अडॉप्ट किया है तो उसी नाम से उसके बाप का नाम लिया जाता था। तो ये जमाने जाहिलियत में होता था, अल्लाह ने इस रस्म को तोड़ना चाहा और ये बहुत बड़ी रस्म थी जिसका दीन का हिस्सा था, अल्लाह ने इसको तोड़ा। कैसे तोड़ा? खुद हमारे नबी के जरिए तोड़ा, अल्लाह के नबी सल्लम ने भी अपना एक बेटा बनाया था जैद बिन हारिसा को, जो आजाद करदा गुलाम थे अल्लाह के नबी सल्लम के आजाद करदा गुलाम, और इनको आपने बेटा बनाया था और हज़रत खदीजा ने आजाद करके आपको दिया था, तो जो है इनको आपने इनको बेटा, लोग इनको जैद बिन मोहम्मद कहते थे, जैद बिन मोहम्मद, और आपने बहुत मोहब्बत किया इनसे, बहुत इनको प्यार दिया, क्योंकि इन्होंने इस्लाम जो है ये जिस कबीले से आए थे मतलब आकर के बिक गए थे उस जमाने में गुलाम बिकते थे, ये भी किसी ने ला करके बेचा था इनको, और जो है हज़रत खदीजा के पास वो आए, उसके बाद हज़रत खदीजा ने बाद में अल्लाह के नबी सल्लम को दे दिया था,
निकाह होने के बाद आपकी खिदमत के लिए। तो बहरहाल बाद में इनके जब वालिदैन को सब मालूम चला कि ऐसा ऐसा हमारा बेटा वहां है, तो आए थे लोग और अपने तो अल्लाह के नबी ने अख्तियार दिया था जैद को, तुम अपने माँ बाप के साथ जाना चाहो तो जा सकते हो, तुमको इजाजत है। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, उन्होंने अल्लाह के नबी के साथ रहना पसंद किया और उनके वालिदैन जो है उनके वालिद चले गए। तो इसीलिए जो है अल्लाह के नबी सल्लम को बहुत जो है, और आपने उनको बेटा बना लिया था अपना। तो लेकिन जो है जैद बिन मुहम्मद, अल्लाह ने वो रस्म तोड़ी, देखो अल्लाह ने कहा कि तुम्हारा बेटा बना लेना, बेटा कहने से तुम्हारा वो हकीकी बेटा नहीं होगा। इसलिए अल्लाह आगे फरमाता है कि उद्रूहुम लिआबाईहिम, तुम उन्हें पुकारो उनके बाप के नाम से, जो उनके बाप का असली नाम है उन नामों से पुकारो। वह अक्सतु इंदल्लाह, यही अल्लाह के नजदीक ज्यादा इंसाफ की बात है। इन लम तअलमु आबाअहुम, और अगर तुम किसी के बाप के नाम का तुमको इल्म ना हो, अगर तुमको ना मालूम हो कि उनके बाप का नाम क्या है, भाई इख्वानुकुम फिद्दीन व मवालीकुम, तो वो तुम्हारे भाई हैं और तुम्हारे दोस्त हैं। तो उस जमाने में ऐसा होता था भाई, जिसके बाप का नाम ना मालूम हो, कोई कहीं आकर के बिक गया गुलाम है, अब कौन बाप नहीं मालूम। तो अगर किसी के बाप का नाम ना मालूम हो तो तुम्हारे भाई हैं वो तुम अपना भाई बोलो, दोस्त बोलो, लेकिन तुम उनको किसी और बाप के नाम से मंसूब नहीं कर सकते हो। वलैसा अलैकुम जुनाहुन फीमा अख्ताअतुम बिही, और नहीं है तुम्हारे ऊपर गुनाह अगर तुमसे पहले जो गलती हो गई। वलाकिन मा तअम्मदत कुलूबुकुम, लेकिन अब जो है अगर तुम दिल के इरादे से करोगे, अगर वलाकिन, लेकिन जो तुम दिल के इरादे से करोगे तो उस पर क्या तुम्हारी पकड़ होगी। फकान अल्लाह गफूर रहीम, और अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम करने वाला है। इस आयत के उतरने के बाद सहाबा कहते हैं कि हम जैद बिन मोहम्मद कहने के बजाय जैद बिन हारिसा कहने लगे, उनके बाप का नाम, बाप का नाम मालूम हो गया था कि वो आए थे अल्लाह के नबी के पास और अपने बेटे को लेने के लिए, आपने अख्तियार दिया बेटे को कि जाना चाहो जाओ, नहीं गए वो। तो उसके बाद लोग जैद बिन हारिसा कहने, जैद बिन हारिसा। तो ये जो है अल्लाह ने कहा, इससे मालूम होता है कि आज भी बहुत सारा ये समाज में गंदगी है कि लोग, ठीक है किसी के साथ एहसान करना पालना अच्छी बात है, आप तरबियत करें उसकी, पढ़ाएं लिखाएं किसी भी गरीब को आप, अच्छी बात है, अल्लाह ताला आपके एहसान का बदला आपको देगा। लेकिन उसके बाप का अपना बाप बन जाना और उसको अपने नाम से उसको मंसूब कर लेना कि बड़े होने के बाद वो अपने आप को अपना बाप कहे, और जो है फिर कितने लोगों ने बाकायदा ऐसा किया है कि राशन कार्ड में सारी डॉक्यूमेंट में जिन लोगों ने ऐसा किसी को पाल लिया है, गोद ले लिया है, तो गोद लेने के बाद जो है ना उन्होंने उसके सारे डॉक्यूमेंट जो है ना अपने नाम से बनवा दिए, हराम है। अल्लाह ने कहा उनको उनके बाप के नाम से पुकारो, यही इंसाफ है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जो आदमी जो ये हराम है कि जो आदमी अपने आप को जानबूझ करके किसी और के बाप की तरफ मंसूब करे। एक आदमी को मालूम है कि मेरा बाप ये नहीं है और अपनी निस्बत उसकी तरफ बाप बना के करे, ये हराम है, नहीं करना चाहिए। तो बहरहाल ये अल्लाह ने रस्म तोड़ दिया, और जो है उसके बाद सहाबा जो है ऐसा कहने लगे जैद बिन हारिसा के नाम पे, जैद बिन हारिसा। अन नबी औला, अब देखिए जाहिर सी बात है, अब जब बताएगा कि भाई वो नबी जो है, अब जो तुम्हारे गोद लिए बच्चे वो तुम्हारे बेटे नहीं है, हकीकी बेटे नहीं है। अल्लाह अगर अन नबी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, यहां नबी का मकाम बहुत बड़ा मकाम है नबी का। नबी सारी इंसानियत में, सारी इंसानियत जितनी भी है, हर चीज से बढ़ के नबी का हक एक ईमान वाले के ऊपर है। नबी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, और नबी मोमिनों पर उनकी जानों से ज्यादा हक रखने वाला, नबी मोमिनों पर उनकी जानों से ज्यादा हक रखने वाला है। वो अज़वाज उम्महातुहुम, और उनकी उसकी बीवियां वो उनकी माएं हैं, सारे मोमिनों की माएं नबी की बीवियां, माएं, मां का दर्जा। और नबी सारे ईमान वालों की जानों से, मोमिनों के जानों से ज्यादा हक रखने वाले, बहुत ही अहम आयत है ये। वाकई जब तक ये लज्जत पैदा नहीं होगी एक मुसलमान के अंदर कि वो अपनी हर चीज से बढ़ के नबी से मोहब्बत करता हो, तब तक वो ईमान की मिठास नहीं पाएगा। एक बार हजरत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि तुम में से, अल्लाह की कसम तुम ईमान मोमिन नहीं हो सकता है, तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता है। तीन बार आपने कहा कि वल्लाह ला युमिन, जब तक मैं उसके नजदीक उसके बाप, उसके उसके बेटे और दुनिया के सारे इंसानों से ज्यादा जब तक मैं उसके नजदीक महबूब ना बन जाऊं, तब तक वो मोमिन नहीं हो सकता है, ईमान वाला नहीं हो सकता है। एक बार हजरत
हज़रत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल अल्लाह की कसम आप मुझे दुनिया की हर चीज से ज्यादा महबूब हैं सिवाय मेरी जान के। अल्लाह के रसूल ने कहा वल्लाह या उमर, आपने कसम खाया, ऐ कसम ऐ उमर अल्लाह की कसम तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक तुम मुझे अपनी जान से भी ज्यादा महबूब ना बना लो। हज़रत उमर समझ गए मामला बहुत खतरे में, ईमान का मसला, फौरन अल्लाह के रसूल अल्लाह की कसम अब मुझे आप मेरी जान से भी ज्यादा महबूब है। तो आपने कहा अलान या उमर, ऐ उमर हाँ अब तुम्हारा मामला बराबर होगा। इसलिए एक मोमिन के दिल में अल्लाह के नबी की मोहब्बत, मतलब दुनिया की हर चीज, माल दौलत बीवी बच्चे औलाद घर बार यहां तक की जान अपनी, अगर मौका आ जाए जान देने की बात आ जाए दे जाएगा आदमी, तैयार रहे नबी के लिए। यही बात सहाबा समझ गए थे, इसलिए नबी के इशारे के इंतजार करते थे। तुम भाई नबी का इतना बड़ा हक है, क्यों रिश्तेदार हर रिश्तेदार से ज्यादा नबी का हक है एक मुसलमान पे, एक ईमान वाले पे। क्यों कोई भी कितना बड़ा भी रिश्तेदार हो, कितना करीबी रिश्तेदार होना, दुनिया में कभी ना कभी उससे तकलीफ पहुंच जाती है। आप देखिए कितना भी खैर ख्वाह कोई हो कहीं ना कहीं उससे गलती या कोई ना कोई नुकसान पहुंचता है। अल्लाह के नबी से किसी मुसलमान को आज तक कोई नुकसान नहीं पहुंचता, बल्कि एहसान के अलावा कोई नुकसान आपसे नहीं हुआ है। इतना बड़ा कि जिनके जरिया से हमको दीन मिला, अल्लाह मिला, जिनके जरिया से कुरान मिला, हिदायत का रास्ता मिला, शिर्क और कुफ्र से निकलने का जरिया आप बने, तो एक ईमान। अल्लाह की आयत कंप्लीट कर लेते हैं, अन्नबी अवला बिल मोमिनीना मिन अन्फुसिहिम, नबी मोमिनों पर उनकी जान से जानों से ज्यादा हक रखने वाले। वाज़वाजुहुम उम्महातुहुम, और उनकी बीवियां माएं हैं उनकी। उलुल अरहाम बादुहुम औला बाद, अब यहाँ एक दूसरी बात आ रही है कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बहुत सारे जो लोग हिजरत करके मदीना आए थे, तो आपने बहुत सारे मुहाजरीन हिजरत करने वालों को अंसार का भाई बना दिया था। भाई आपने बांट दिया था, भाई तुम इसके साथ में हो जाओ, तुम इसके साथ में हो जाओ। आपने घरों पर कभी किसी के घर पे एक, किसी के घर पे दो, आप ऐसे पूरे अंसार सहाबा पर, मुहाजिर सहाबा को बांट दिया था किफालत के तौर पे। तो उन्होंने क्या कर दिया, भाई भाई बना दिया था आपने। तो क्या हुआ था कि वो जो अंसार सहाबा थे अपने मुहाजिर भाई को इतना बड़ा दर्जा दे दिया था कि उनको वरासत में भी हिस्सा देने लगे थे कि ये मेरे वारिस है। और हर मुहाजिर जो होता था अंसारी सहाबी के मरने के बाद उसका वारिस बन जाता था, और जो उसके करीबी रिश्तेदार होते थे उनको नहीं मिलता था। बाद में अल्लाह ने आयत नाज़िल की, औलुल अरहाम बादुहुम औला बाद, जो रिश्तेदार हैं वो बाज के ज्यादा करीबी हैं अल्लाह की किताब में उन मोमिन और मुहाजिरों से जो लोग हिजरत करके आए हैं, उनसे ईमान वालों से ज्यादा हकदार कौन है, जो करीबी रिश्तेदार हैं। इल्ला अन तफअलू इला औलियाइकुम मारूफा, हाँ अगर तुम अपनी खुशी से तुम अपने भलाई करना चाहते हो, अगर तुम खुद से कोई भलाई उनकी तरफ करना चाहते हो दोस्ती के एतबार से, तो कोई मसला नहीं है। काना ज़ालिका फ़ी फ़िल किताबि मस्तूरा, और ये अल्लाह की किताब में पहले से हमेशा से लिखा हुआ है। यहाँ बताया गया कि असल में वरासत का हकदार वही है जो रिश्तेदार है। हाँ जो किसी की परवरिश कर रहा है, जो किसी के साथ में रहता है, दोस्त है, कोई पाला हुआ है, कोई और है, तो उसके लिए आदमी वसीयत कर सकता है कुछ 1/3 माल का, या उसके लिए कुछ अपनी तरफ से दे सकता है। लेकिन वरासत का हकदार अब अल्लाह ने कहा वरासत का हकदार वही होगा जो रिश्तेदार रहने देते ही तक उसके बाद। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।